Okay, my dear friend, my dear student, remember it. This total lecture will be recorded. If you do anything like a chat or personal chat to the students like that, anything, so we have to record. So, फिर बाद में आपको उसकी तकलीफ होने वाली है. तो don't do like that. If you have any problem, concentrate on the lecture. If you have any problem, any query, any questions, you ask me directly. Raise your hand. I will solve your questions. Okay, and focus on the lecture. The main thing, the focus on the lecture. Okay, and if you have any problem, yeah. Otherwise, I will ask any question to you. Then you make your unmute. ऐसा नहीं कि बीच में आप unnecessarily आप unmute करके कुछ भी कर रहे हो. Last lecture में कोई बच्चा तो गाना भी गाने लगा था. It's very bad. हाँ, आप lectures के लिए बैठे हो, सीखने के लिए बैठे हो. ठीक है. ओके, टाइम भी हो गया 12:04. थोड़ा करते हैं, लेक्चर स्टार्ट करते हैं, क्योंकि बहुत सारे बच्चे तो आ गए हैं. अभी काफी सारे बच्चे हो गए हैं. टोटल पार्टिसिपेंट 72. ओके, Jewel Gandhi, I'm audible. Mr. Jewel Gandhi, unmute yourself. Jewel Gandhi, sir, आपने मुझे unmute किया. I'm Hitanshu Mittal. Sorry, sir, I'm Hitanshu Mittal. You unmuted me. हाँ, मैंने तुम्हें भी unmute किया और गांधी को भी unmute किया. Okay, sir. Okay, sir. Okay. Okay, sir. Yes, sir. I'm audible. Yes, sir. Okay, very good. What we did in last lecture? Sir, we had three sums, 3 to 4 sums. We did exercise one. On set theory. One by one, बोलोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा. पहले गांधी से मैं इंटरेक्ट हो रहा हूँ, तो don't disturb to us. Yes, Mr. Gandhi. Last time sir, we did some practice sums on set theory, which you taught in the last lecture. Last to last lecture. Okay. Do you remember any formula in that lecture? Which sir? About the set? हाँ, about the set. Can you tell me the any formula? Samarth Thakkar, unmute yourself. Gandhi, today's date is what? Mr. Gandhi, today is the 11th Jan 2021. Your timing. Timing is 12:00. The chapter is going on your set relation. Yes, Mr. Gandhi, I'm audible. सुन पा रहे हो मुझे आप? नहीं. सुमित झा, मिस्टर सुमित झा, मिस्टर सुमित झा, मैं क्लास के बाहर कर दूंगा. अगर मेरे क्वेश्चन का आंसर नहीं करोगे तो फिर मैं क्लास के बाहर डेफिनेटली कर दूंगा. मिस्टर सुमित झा, आई एम ऑडिबल.
चलो मैंने कमांड सबको दे दिया है कि अनम्यूट आप अपने आप को कर सकते हो। अनम्यूट मिस्टर सुमित झा आप मेरी आवाज सुन पा रहे हो? सुमित झा नहीं मिस्टर सर अगर नेक्स्ट क्लिक में अगर मेरे आवाज पे नहीं आते तो मैं तुम्हें क्लास के बाहर कर देता था। कहां थे इतने देर तक? इट्स वेरी बैड। मैं आपको कॉल कर रहा हूं और आप मस्त कहीं घूम रहे हो। सुमित झा सर आप इतना फ्रिक्वेंटली म्यूट और म्यूट कर रहे हो अपने आप को, मेरे समझ में नहीं आ रहा है व्हाट आर डूइंग। आपको सुनाई नहीं पड़ रहा था मैं आपको कॉल कर रहा था? चार पांच बार से कॉल कर रहा था। यस सुमित झा वी डिड सम फॉर्मूला इन लास्ट लेक्चर, कैन यू टेल मी एनीवन? मिस्टर सुमित झा वी डिड द सम फॉर्मूला सम ऑपरेशन डिफरेंस ये सब सारी चीजें हम लोगों ने किया था लास्ट लेक्चर में, एक भी उसमें से आप बता सकते हो? आर यू एबल टू से एनीथिंग? बेटा टाइम वेस्ट हो रहा है, बच्चे बहुत सारे बच्चे बैठे हैं पढ़ने के लिए, अगर आप आंसर नहीं करोगे तो फिर मैं लेक्चर में लेना डिफिकल्ट हो जाएगा मुझे आपके लिए। सुमित झा तो मैं सुनाई नहीं पड़ रहा लग रहा है कि यू आर बिजी समवेयर। ओके बाय बाय मिस्टर सुमित झा, मैं तुम्हें क्लास से रिमूव कर रहा हूं। मिस्टर हर्ष, हर्ष यस सर यस हाउ आर यू? आई एम गुड। ओके वेरी गुड। इन लास्ट लेक्चर वी डिड सम फॉर्मूलास, कैन यू टेल मी एनी वन फॉर्मूला कॉम्बिनेशन? दिस इज माय फर्स्ट लेक्चर। दिस इज योर फर्स्ट लेक्चर, व्हाई? सर यू कैन आस्क द ब्रांच हेड। ओके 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 not an issue, but you did in 10th standard. Can you tell me the what is the A union B? Can you tell me? Sorry? A union B, do you know what is A union B? Union, yes, of the two, union, yeah, of the two sets. I hope so you did in the 10th standard. Yes sir. Can you tell me what is this A union B? Union of the two sets. Union of the two sets. Yes, Mr. Gaurav. Yes, sir. Yes. Bolo. Sir, what is the A union B? Number of A union B is equals to number of A plus number of B. I'm not talking, Gaurav. I'm not talking about the number. I am talking about A union B. When I will ask a number of A union B, that will be write like that. A union B like this. Sir, the merging of two sets. Merging of the two sets. No, addition of the two sets. Union means addition. What is the A union B? We did the definition. X such that X belonging to A and the word is come to here R, X belonging to B. This is known as A union B. Gaurav, you are telling about the number of A union B. Abhi bata sakte ho aap. Mr. Gaurav. Yes, sir. Not, yes, tell me what is the A union B formula. Number of A union B is equal to number of A plus number of B minus number of A composite B.
number of A. Sorry, A intersection B. Intersection B. A intersection B. Sujal. Sujal, I am audible. Yes, sir. Sujal, and last lecture we did about the A minus B. What is this? A minus B. A minus B is also known as a what? Sir, only A or a difference of sets. Only A is the verbal form. I want to know in the numerical form. What is this A minus B? A minus B. A minus B in symbolic form. Only A, it is good. Your answer is right. Only A. This is verbal form. It's called as a verbal form. I am not asking you verbal form. I am talking about the symbolic form. So what is the another symbol of A minus B? How we represent A minus B? A intersection B complement. Are you asking or are you telling? Sir, telling. नहीं ये प्रोस तो ऐसा लगा कि आप मुझसे पूछ रहे हो. नहीं सर. A very good. A intersection B complement. Very good. Good boy. That is equal to how much? सर n of a minus n of a intersection. चल मैं बता. हाँ wait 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 wait. एक बच्चा बता रहा है तो उसको बताने दीजिए. आपकी भी बारी आएगी. Don't worry. हाँ. बोलो. N of a minus n of a intersection B. N of A minus N of A intersection B. Very good. बहुत ही अच्छा. बहुत ही अच्छा आंसर किया आपने. Thank you. Alian Sheikh. Mr. Alian Sheikh. Alian Sheikh. I am audible. Alian Sheikh. अब देखो ये ऐसे ऐसे आप करोगे, आप लोग ऐसे करोगे बेटा, तो फिर रियली मतलब टाइम वेस्ट होता है इससे. अगर मैं अभी आपको बुला रहा हूँ आलियान से, कभी 3 times, 4 times कॉल किया, अभी आप कोई रिस्पॉन्ड नहीं कर रहे हो, कुछ भी नहीं कर रहे हो, तो देन हाउ नो दैट कि अभी आप जाकर के बोल रहे हो यस सर. व्हाट इज दिस यार, इट्स वेरी बैड. आप लोग लेक्चर्स में ऐसे बोलोगे तो फिर मतलब कोई मीनिंग है क्या? फिर आप लेक्चर्स के लिए क्यों बैठे हो? इतना टाइम वेस्ट होता ना. मिस्टर आलियान शेख, वेयर आर यू? आलियान शेख, अभी आवाज आई थी उसकी, पता नहीं कहां भाग गया, बाहर हो गया. मिस्टर आलियान शेख, अगर आप आंसर नहीं करोगे तो मैं आपको क्लास के बाहर कर दूंगा. क्यों आप बोल क्यों नहीं रहे हो? मतलब एक बार यू कांट हियर मी और इमीडिएटली यू अनम्यूट भी कर ले रहे हो अपने आप को और यू कांट हियर मी. नहीं ये ये गलत है. मैं अलियान मैं बाहर कर दूंगा क्लास के. इज इट क्लियर? मिस्टर अलियान शेख, यू टेल मी व्हाट इज द नंबर ऑफ ए यूनियन बी यूनियन सी. इन लास्ट लेक्चर वी डिड है कि वो खुद से ही आलियान शेख चला गया, कहीं बाहर चला गया. ऐसा ही है. रुचिता शाह, सर आई हैव माइक इश्यूज, व्हेनेवर आई स्विच ऑन द माइक आई कांट हियर द होस्ट. द हाउ यू लिसन द लेक्चर, सर आई राइट थ्रू द चैट बॉक्स. कुछ यार ढंग का एक्सक्यूज दो ना. रुचित रुचित शाह रचित शाह सॉरी एक्सट्रीमली सॉरी रचित शाह. मिस्टर रचित शाह. यस सर. कैन यू टेल मी द फॉर्मूला ए यूनियन बी यूनियन सी. मिस्टर आलियान शेख, आई नोट डाउन, मैंने सभी इसमें जिन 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 बच्चों को मैं पूछ रहा हूँ और वो आंसर नहीं कर रहे हैं, मैं उनके सबके नाम आज मैं पर्सनली नोट कर रहा हूँ और उनके पेरेंट्स से आज मैं 110% बात करूंगा कि आप उनको क्यों नहीं आप एक अच्छा हेडफोन दे देते हो,
हाँ उनको लेक्चर्स में इतनी प्रॉब्लम होती है तो 110% टुडे आफ्टर द लेक्चर आई विल कॉल टू योर पेरेंट्स आई विल टेक द नंबर्स फ्रॉम द ब्रांच देन आई विल कॉल पर्सनली टू द योर पेरेंट्स ओके सर सर यस रचित सर सर एन ऑफ ए यूनियन बी यूनियन सी राइट एन ऑफ ए प्लस एन ऑफ बी प्लस एन ऑफ सी माइनस एन ए इंटरसेक्शन बी Wait. Just I'm writing. Minus N of A intersection B. Very good. Minus N of B intersection C. N of B intersection C. Very good. Bahut hi acha. Minus N of A intersection C. A intersection C. And even plus N of A intersection B intersection C. Very good. Bahut hi acha, Ruchit. डेफिनेटली आपने बहुत ही अच्छा आंसर किया वेरी गुड आपको बहुत बहुत बधाई हो थैंक यू वेरी मच दिस टाइप ऑफ प्रॉब्लम्स ऑन दिस फार्मूला वी डिड द फार्मूला वर्ड प्रॉब्लम्स भी हम लोगों ने किए हैं आज मैं आपको एक छोटा सा नया पार्ट सिखा रहा हूँ इसमें से छोटा सा पार्ट एक पेंडिंग रह गया दैट इज नोन एज ए इंटरवल ये आप लोगों ने 10th में भी किया था बट अभी काफ़ी इंपॉर्टेंट है इसलिए और फिर उसके बाद हम लोग एक दूसरा भी टॉपिक करेंगे that is another thing also we will start to main aapko seedha leke chal raha hu yahan se text book mein I have one ebook of your 11th standard part 2 page number I think 80 Okay, insert theory we did this all thing. One is the interval part. We have some types of interval. वो कैसे होते हैं क्या होते हैं Just मैं आपको बता रहा हूँ कि intervals. Now today we will discuss about the intervals. ये कोई बहुत ज़्यादा theory part नहीं है intervals होते हैं Interval कैसे होते हैं एक लिखने का तरीका होता है हम लोग काफ़ी दिनों से लिखते आ रहे हैं Interval का meaning होता है कि this is not a fixed value. जैसे like that. If we will say that कि one number one comma two comma three comma four then all तो ऐसे ये सारे numbers countable numbers हो जाते हैं infinite numbers are there but if I say that this is between one to four तो this is known as a interval we have the two types of interval one is the open interval यहाँ से थोड़ा classification आपको समझना पड़ेगा we have the two types of interval one is the open interval another one is the close interval we have the two types of interval one is the open interval another one is the close interval ओपन इंटरवल एंड क्लोज इंटरवल तो व्हाट इज द ओपन इंटरवल इट इज डिनोटेड बाई लाइक दैट दिस ब्रैकेट इज नोन एज ए ओपन इंटरवल एंड दिस ब्रैकेट इज कॉल्ड एज ए क्लोज इंटरवल स्क्वायर ब्रैकेट इज कॉल्ड एज ए क्लोज इंटरवल व्हाट इज द ओपन इंटरवल व्हाट इज द ओपन इंटरवल वी विल से दैट ओपन इंटरवल मीन्स this value open interval means a comma b is called open interval meaning of that is a comma b means what is this ki any quantity x which is less than b and greater than a
means, are you getting my point? It is between, clear cut, between A to B. Matlab means A does not belong A, does not belong B. It is excluded of A and B. I can say that. Is it clear? And the line graph representation is like that. If we will represent on the line graph, so we will draw the two one line. ये आप लोग real number में सीख चुके हो कि बीच में कहीं पे between zero रहता है. This quantity one quantity is zero. Here somewhere is A and somewhere is B. So we draw the one a circle. We will put as a hollow circle, and after that we dark it. The entire we draw the like that. So this type of presentation is called as a open interval. And what is the closed interval? That यहाँ पे ही मैं बता रहा हूँ क्योंकि ये कोई बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन आपको थोड़ा सा समझना चाहिए. What is the closed interval? ये सब आप पढ़ चुके हो. Closed interval या closed interval both are the same thing. Nothing difference between bracket, square bracket. Notation proper होना चाहिए. Closed interval. This type of is called closed interval. I hope so कि आप लोग इसे note भी कर रहे होंगे. Interval that is a closed interval a comma b. That means is what it is equal to x any quantity which is less than or equal to b and greater than or equal to a. Are you getting my point? Here the symbol less than equal to means included to a. Here we say that only between a and b, but here we will say that between a and b also included a as well as b. Included a and b aur isme open mein kaisa hota hai excluded a and b. Isko aap log seekh chuke ho ki agar hum log if we will draw the line segment, तो मैं जीरो नहीं मार्क करता हूँ. We can understood here A and here is B. Here we put it as a dot circle. कुछ remember होगा वो 10th में हम लोगों ने किया था. We put as a dot circle and after that we draw the this line from here to here. These two types of things is known as a this one, and also we have the some category semi-closed, semi-open, semi-closed, semi-open. Did you note it? 1 minute, sir. 1 minute, sir. Just you keep in your mind that we have the two types of bracket, two types of interval. One is the open interval, another one is closed interval. What is open? Square bracket is closed interval, and small bracket, which is very commonly you know that a small bracket is called as a open interval. Open interval means is what is excluded. A and B is not belonging in that, and closed interval that means is belonging. And this one is known as a your set builder form. A x is less than b and greater than a, and x is less than or equal to b, greater than or equal to a. Done, sir. Okay. So you are not having issues now when we have used highlighters. And now the we have some this type of things are semi-closed, semi-open. Just I copy from the your textbook. ये कोई ऐसा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है इसलिए मैं जस्ट यहाँ से कॉपी करके आपको बता दे रहा हूँ. एक थोड़ा आप लोग नोट कर लेना. सेमी क्लोज इंटरवल. सेमी क्लोज. सेमी क्लोज मीन्स देखो क्लोज सेमी क्लोज. तो वी स्टार्ट फ्रॉम द लेफ्ट. वी ऑलवेज स्टार्ट फ्रॉम द लेफ्ट. तो वी आर सेइंग दैट सेमी क्लोज. तो सेमी क्लोज मीन्स लेफ्ट साइड विल बी द क्लोज एंड राइट साइड विल बी द ओपन. So this is known as a semi-close. Semi-close means is what? X is less than B. It's not belonging to B. It's not included B. But A should be included. Greater than or equal to A. And at the place of B, we will mark as a hollow diagram. And A, we will put as a dot. Is it clear? Sir? Clearly, it is mentioned that technical part is this.
In this case, in semi-interval, in just wait 1 minute. In this, we say that X is belonging, A is belonging to in X, but B does not belong in your X. Yeah, interval if X is the element of this. X is element of A, that means A is the element of X, but B is not element of X. That we can say that. SI equal to symbol use. Yes. Any question, any doubt? Sir, can you explain it again? Which one? The same thing. Just you note it. We just humlog sum karenge to tumhe sab clear ho jayega. Don't worry about that. Semi-close. Okay. Semi-close. Listen. Semi-close. We are saying that semi-close. Semi-closed interval. That means is what? Bracket. Interval means is what? Interval ka meaning kaisa hua? Pehle humare bracket dimag mein aayega. In bracket we have the two types of bracket. Either this or this. But I am saying that semi. Semi ka matlab half. Half part is closed. So first hum log kya bol rahe hain? Semi-closed. So we will take as a closed interval. And then we write as a open. If say that semi-open. Semi-open. So what we will do? Semi-open interval. Semi-open interval, that means is what? The first part is your open and second part should be your close. This is such that X is such, we will say that X is such that X is belonging to R and X is less than or equal to B. B should be include. B hamara include hoga. Lekin A hamara include nahi hoga. This is called as a semi-open interval. If we will draw the line diagram, so we have this type of diagram. Here we say that anywhere is the B and this side is your A. At the A, we will put as a hollow mark. And B, we will put as a dark, solid. Aur fir iske beech ka ye sab sari cheeze hum log color kar dete hain, shade kar dete hain. Toh main ise highlighter se use kar leta hun. Like this. This is called as a semi. So what I want to explain you, okay, when you understood ke, which one is the open and which one is the close. Matlab ye aisa hai, isko kya name bolenge, what we will say that. So ye, this is the very simple you can understood like that. Ke when this part, left side, jo bhi consider hoga, wo from the left side. Left side is the open, then we say that semi-open. We say that semi-open. If the left side is closed, then we say that semi-close. Clear. I hope so. It will be clear. Sir. Yes. In semi-closed, the last line note that A belongs to that line. I didn't understand. Semi-closed part. Which one? Last line note that A belongs to A comma B, but B. Listen, na, this B ka, yen, does not belong ka meaning kya hua? What do you mean by this thing? Does not belong. Haan, sir, if B doesn't belong, then why we had written A comma B? A comma B is the interval. Just as suppose I am asking you, ki one interval is given that 3 comma 6. So if I ask 5 is belong in this interval? 5 is belong in this interval. 5 is the part of 5 is yes, the part sir. Of 5 is part of this interval. Yes, 5 sir. Is part of this interval. How we will write this thing? 5 belongs 3 comma 6. If I will say that 6 is the part of this interval. Yes, 6 sir. Is the part of this interval. 6 belongs to... No. 6 is not belong in this interval. Oh, huh. Yes, sir. Yes. So how we will write symbolically? Kaise likhenge se? 6 doesn't belong to... Close interval 3 comma 6. Okay, sir. So that is written here. Ki B is the not part of this interval A comma B. Close interval, semi-close interval A comma B. Okay, sir. I got it.
You have some question related to this? One minute, I have to note it down. हाँ हाँ वो नोट कर लेना अभी जस्ट हम लोग करते हैं अभी फिर से हम उसी पेज पे आएंगे और उससे पहले मुझे क्वेश्चंस भी ले लेने तो दिस इज द क्वेश्चन नंबर दिस वन 12 आप नोट भी करते रहो साथ में हम लोग ये क्वेश्चंस भी करते रहेंगे simultaneously we will do the same thing okay ये काफी इजी है कुछ नहीं है नहीं इसमें कुछ भी ऐसा वरीड होने वाली चीज नहीं है केवल एक है थोड़ा सा कि ठीक है आप इसको समझ लो मिस्टर तरुण पाठक मिस्टर तरुण पाठक यस सर या ये आपको क्वेश्चन बताना है क्वेश्चन नंबर 12 का फर्स्ट यू हैव टू सॉल्व दिस क्वेश्चन मिस्टर तरुण डिड यू अंडरस्टैंड ना सेमी क्लोज ओपन दिस ऑल थिंग यस हियर द फर्स्ट क्वेश्चन इज गिवन दैट -3, 0 दिस इज व्हिच टाइप ऑफ इट इज व्हिच टाइप ऑफ इंटरवल ओपन इंटरवल वेरी गुड ओपन इंटरवल्स इंटरवल हाउ वी रिप्रेजेंट इन सेट बिल्डर फॉर्म -3, 0 हाउ वी राइट इन सेट बिल्डर फॉर्म एक्स वेयर वेरी गुड एक्स सच दैट एक्स बिलोंग टू रैशनल नंबर एक्स बिलोंग्स टू द रैशनल नंबर नहीं आर इज नॉट रैशनल नंबर आर इज रियल नंबर आर इज नॉट फॉर आर स्टैंड फॉर रियल नंबर यस ओके ओके सर नाउ यू टेल मी व्हाट इज द नोटेशन फॉर द रैशनल नंबर Sir, your voice is lagging. My voice is lagging? No, sir. What, sir? Rational number ka notation kya hai? Rational number ka notation. What is the notation for the rational number? Q. Q. Very good. Q is the notation of rational number. Are you getting my point? Q for the rational number, Z for the integer, N for the natural number, W for the whole number. Yes, Mr. Pathak. Where? Yes, sir. Tell me. Where X belong to real number? Very good. X belong to the real number. comma. X is Three. क्या कैसे लिख क्या रीड करेंगे रीड कैसे करेंगे बोलो एक्स इज लेस देन जीरो एंड ग्रेटर देन -3 लेस देन -3 नहीं एक्स इज लेस देन जीरो एंड ग्रेटर देन -3 दिस सिंबल इज ग्रेटर देन और दिस सिंबल इज लेस देन आर यू गेटिंग माय पॉइंट मिस्टर पाठक यस सर फिर से रीड करो फिर से कैसे पढ़ेंगे इसे एक्स सच दैट एक्स बिलोंगिंग टू आर कॉमा एक्स इज लेस देन जीरो ग्रेटर देन -3 फिर से बोलो X such that X belong to real number, comma X is greater. No.
x is less than 0 and greater than minus 3. Minus 3, very good. इसको रियल लाइन पे कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, हाउ वी रिप्रेजेंट ऑन द रियल लाइन, ये हम लोग ऐसा एक एरो बना लेते हैं, दिस इज इनफाइनाइट रियल लाइन, वेयर एट द जीरो इस पे डॉट रखेंगे या होलो रखेंगे, क्योंकि ये जीरो यहां पे है तो जीरो पे हमें मार्किंग करनी है, तो जीरो पे डॉट रखेंगे या होलो रखेंगे? सर डॉट रखेंगे, ब्लैक डॉट, होलो सर, होलो। अरे जब ये सिंबल्स रहता है मिस्टर पाठक देन हम लोग डॉट रखते हैं, और जब ये सिंबल रहेगा तो हम लोग होलो सर्कल ऐसा रखते हैं। अर्गड़ी में पॉइंट, यस सर, तो इस पे ऐसा होलो रखेंगे, और माइनस थ्री पे क्या रखेंगे, होलो या डॉट? यहाँ पे होलो, होलो, चलो, और इसके बीच में ऐसा ऐसा डार्क कर देंगे थोड़ा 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 ऐसा ऐसा, ये लाइन रिप्रेजेंटेशन। अर्गड़ी में पॉइंट, यस, आदिति पटेल, सेकंड क्वेश्चन का आंसर करना है आपको, आदिति पटेल, आदिति पटेल, आई एम ऑडिबल, आदिति पटेल, यस, आदिति पटेल, आई एम ऑडिबल, तुम लोग तो कभी कभी लेक्चर्स में ऐसा बिहेव करते हो जैसे कंपनी के लोग होते हैं कि लॉगिन करके कहीं घूम रहे हैं, मस्त चाय नाश्ता कर रहे हैं, चलो लॉगिन है ना, काम बाद में कर लेंगे, ऐसा करके वैसे लेक्चर्स लेने के लिए चलो ठीक है बाद में रिकॉर्डिंग पढ़ लेंगे। अरे लेक्चर्स ज्वाइन किया बेटा तो इंटरक्ट तो हो एटलीस्ट, हाँ, बिना इंजीनियरिंग क्वालिफाई किए सॉफ्टवेयर इंजीनियर का मजा ले रहे हो तुम लोग, हाँ, बड़े देर, यस सर, इतने देर में बोलोगे बेटा? सर वो फोन हैंग हो गया था तो क्लिक नहीं हो रहा था। ओके चलो अदिति पटेल, बहुत अच्छा लगा तुम्हारी आवाज सुन करके, टेल मी आंसर, फटाफट आंसर बताओ, बहुत टाइम वेस्ट कर दिया तुमने, क्या लिखेंगे इसका आंसर? क्लोज्ड। ये कौन सा इंटरवल है? दिस इंटरवल इज नोन एज ए क्लोज्ड, क्लोज इंटरवल। हाउ वी रिप्रेजेंट इन सेट बिल्डर फॉर्म? बोलो, एक्स, एक्स सच दैट x belongs to r, r, 6, हाँ x, हाँ बोलो बोलो बोलो, x is हाँ less than or equal to 12, very good, बहुत अच्छा, less than or equal to 12 and greater than or equal to 6, okay good, and how we represent in the real line, between first in between we will write 0 0 1 1 2 3 4 5 6, aur yahan pe kahin pe 12 hoga, 12 aisa marking kar leta hu, then 6 pe kya karenge hum log, dot rakhenge hum log, yeah, which you tell me, क्या रखेंगे, डॉट या होलो? होलो, डॉट, डॉट, क्लोज फॉर डॉट, क्लोज फॉर डॉट, डॉट एंड ओपन फॉर होलो, होलो, दिस इज दिस पार्ट, क्वेश्चन नंबर, यस, मिस्त्री ध्रुव, मिस्त्री ध्रुव, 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 आई एम ऑडिबल, ध्रुव, आप मेरी आवाज सुन पा रहे हो? कैन यू हियर मी मिस्टर ध्रुव? सर इट इज कंपलसरी टू राइट ऑल द नंबर्स? नहीं, ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है, मैंने तो डायरेक्ट नहीं लिखा है, इट्स ओके, देखो मैंने कहीं लिखा क्या, 6 लिखा, 12 लिखा, डायरेक्टली जीरो का मार्किंग करना कंपलसरी है, बिकॉज़ बिटवीन वी हैव द जीरो, तो जीरो तो अकॉर्डिंग टू दैट वी विल स्टार्टेड सर। मिस्टर ध्रुव,
सर यस सर आपको क्वेश्चन नंबर फोर्थ का आंसर करना है ओके सर व्हाट इज दिस माइनस इनफिनिटी टू फाइव बोलो ध्रुव बोल दो यार ये कैसा इंटरवल है मिनट सर लास्ट थोड़ा कैलकुलेशन बाकी वो कर लेता हाँ नहीं आप बोलो ना इसको बताते रहो मैं लिखता रहूंगा डोंट वरी अबाउट दैट आई विल राइट हियर ये दिस इज नोन एज अ सेमी ओपन देखो स्टार्टिंग में लेफ्ट साइड में देखने का लेफ्ट साइड में वेरी गुड बहुत ही अच्छा आंसर दिया लेफ्ट साइड में ये ब्रैकेट स्मॉल ब्रैकेट है तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे सेमी ओपन ब्रैकेट वेरी गुड हाउ यू विल राइट दिस वन इक्वल टू 5 x such that x belonging to real number comma x काफी आवाज हो रहा है आप क्या ध्रुव हाँ सर वो थोड़ा डिस्टर्बेंस आ रहा है मैं नेट थोड़ा स्लो डेटा पे हूँ फिलहाल वाईफाई बंद है ओके तो x is what we will write here more than or equal to 5 more than नहीं less than or equal to 5 sorry sir less than or equal to 5 greater than infinity how we represent on the real line in this case we will mark as a between 0 yahan pe mark karenge 0 here 1 here 2 here 3 here 4 here 5 here minus 1 here minus 2 and we will put as a dot at the place of 5 and towards 5 this goes to infinite we will put as an arrow so this indicate as a infinite ye aapka symbols ho jayega like that for the infinitive because infinitive ke liye hame pata nahi hai ki what values are infinitive to bas arrow karke hum log chhod dete hain we will leave it put mark as a arrow this indicate as a infinitive आई होप सो कि ये सब आगे के क्वेश्चंस कर लोगे सॉरी यस नेक्स्ट पेज पे चलते हैं हम लोग और नेक्स्ट क्वेश्चन भी करते हैं we have some inequalities problems के लिए मैं आपको separate एक lecture लूंगा इसमें बहुत ही कम छोटा सा part दिया हुआ inequalities actually this is a part of inequation question number 14 so we will do later on this one because इस पर मैं पूरा एक आपका chapter है वो part में कराऊंगा और इसके लिए आप लोग करना पड़ेगा एक question ये छोटा सा हम लोग कर लेते हैं दिस क्वेश्चन ये आप लोगों के लिए होमवर्क में मैं दूंगा क्वेश्चन नंबर फाइव आपको होमवर्क में रहेगा क्योंकि बिकॉज टोटली दिस इज द 10th स्टैंडर्ड प्रॉब्लम तो ये क्वेश्चन नंबर फाइव आप होमवर्क में करोगे इसमें कोई ज्यादा कुछ प्रॉब्लम्स नहीं है नेक्स्ट लेक्चर में मैं होमवर्क चेक करूंगा इसमें लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड की वैल्यूज को निकालना है मैं एक भी सिंगल क्वेश्चन नहीं बताने वाला हूँ इसमें से सॉरी और आपको ही बता करके ये सब करके बताना है ठीक है सर ये फिफ्थ चैप्टर है ना टेक्स्ट बुक का 5.1 तो 5.1 में से केवल एक ही पार्ट बचा हुआ है जो कि मैं आप लोगों को बताता हूँ कि कहाँ से हम लोग लिखेंगे ये मैं छोटा सा एक पार्ट है ये इंटरवल से रिलेटेड है इसको मैं एक दो क्वेश्चन इसमें से करा देता हूँ खुद से देन आप सभी क्वेश्चन कर लोगे फिर हम लोग आज थोड़ा नया पार्ट भी सीखेंगे क्वेश्चन नंबर 15 इट इज गिवन दैट now in this question solution of this type of questions a is equal to given that a is equal to open interval of 7, 3 close so that means is what it is equal to nothing but it is equal to the we can write hum log aisa likh lenge ise ki x such that x belonging to less than or equal to 3 and greater than -7 matlab -7 isme include nahi hoga 3 इंक्लूड होगा लेकिन 7 इंक्लूड नहीं होगा और x हम लोग ऐसा या पहले से अज्यूम कर लेते हैं कि x इज बिलोंगिंग टू योर रियल नंबर r नाउ द b इज द अनदर सेट
which is 2,6. That means is what? X such that x is less than or equal to 6 and greater than or equal to 2. इसमें 6 भी इंक्लूड होगा और 2 भी इंक्लूड होगा. एंड अनदर वन इज द सी. सी पार्ट इज दिस 4, C is given that close interval of 4,9. This is equal to x such that x is less than or equal to 9 and greater than or equal to 4. हेमंत मैं सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 5th ही लेता हूँ. 5th मेरे सामने दिख रहा है तो सो मैं फर्स्ट 5th ही सॉल्व करता हूँ. B इंटरसेक्शन C. We have to solve B इंटरसेक्शन C. तो इसको सॉल्व करने का सबसे इजी मेथड है, सबसे इजी मेथड है कि वी विल गो बाय द डायग्राम मेथड. हम लोग इसमें डायग्राम से यूज करेंगे और उसे बहुत इजीली सॉल्व कर लेंगे. एक डायग्राम यहाँ पे बना लेते हैं. इन बिटवीन वी हैव जीरो. हियर बी 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Look here. B says 2 to 6. 2 to 6. B के लिए मैं red color use करता हूँ. 2 to 6. 2 include होगा. 2 यहाँ पे include होगा और 6 यहाँ पे include होगा. ये यहाँ से लेकर के यहाँ तक सारे values. And now C. C 4 to 9. तो मैं इसके लिए green color use कर रहा हूँ. 4 पे भी क्लोज रहेगा और टिल टू 9 ये यहां से यहां तक रहेंगे. तो नाउ वी वांट टू इंटरसेक्शन पार्ट. इंटरसेक्शन पार्ट इज व्हाट कि वेयर इज द ओवरलैपिंग ऑफ दीज टू लाइंस. रेड लाइन और ब्लू लाइन ओवरलैपिंग कहां पे हो रहा है. यू कैन अंडरस्टूड कि ये 4 से लेकर के 6 पे हो रहा है. माय डियर फ्रेंड, माय डियर स्टूडेंट, आई वांट टू नो कि ये 4 और 6 इंक्लूडेड है या एक्सक्लूडेड है. दिस इज इंक्लूडेड इंक्लूडेड क्लियरली डायग्राम में दिख रहा है कि ये इंक्लूडेड है. और माय डियर फ्रेंड, माय डियर स्टूडेंट, सभी लोग आप लोग अंडरस्टूड करते हो कि इंटरसेक्शन का मीनिंग कॉमन. ये रेड लाइन और ग्रीन लाइन के बीच का हमें इंटरसेक्शन लेना है. तो दैट मींस इज व्हाट कि व्हाट वी विल राइट हियर. हम लोग क्लोज इंटरवल लेंगे. यहाँ पे कहाँ से स्टार्ट हो रहा है. 4 से स्टार्ट हो रहा है, 6 पे क्लोज हो रहा है. तो क्लोज इंटरवल ऑफ 4 to क्लोज इंटरवल ऑफ 6. Close interval of 4 to close interval of 6. ये आपका 5th का आंसर था. ऑब्वियसली एक मैं कॉम्प्लीमेंट वाला भी बता देता हूँ. कॉम्प्लीमेंट या यूनियन का एक बता देता हूँ. ए यूनियन सी बता देता हूँ. थर्ड पार्ट पहले यूनियन बता देता हूँ फिर ए यूनियन सी. तो इसके लिए फिर से हम लोग वही एक्टिविटीज करेंगे. यहाँ पे लाइन ड्रॉ कर लेंगे और यहाँ कहीं बिटवीन मार्किंग कर लेंगे ये जीरो के लिए. वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट नाइन. माइनस वन, माइनस टू, माइनस थ्री, माइनस फोर, माइनस फाइव, माइनस सिक्स, माइनस सेवन. तो ए वेरी फर्स्ट ए को हम लोग देखेंगे. माइनस सेवन से लेकर के कहां तक है. 3 तक. This is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3. 3 पे ये dot रहेगा. In this 3 it is dot. तो मैं इसको फिर से ले लेता हूँ और इसे आपको orange color से बताता हूँ. 7 के ऊपर मैं 7 touch नहीं करता हूँ. 7 के बाहर से मैं जाता हूँ. 3 तक नहीं गया. 3 के बाहर नहीं जा सकते. ये थोड़ा सा चला गया है. आप लोग इसे आई होप सो कि आप समझ लोगे. ये 3 तक ही रहेगा. ये 7 इंक्लूडेड नहीं है इसलिए मैंने 7 को थोड़ा बाहर कर दिया. ठीक है. नाउ सर 7 पे होलो सर्कल भी बना सकते हैं ना. हाँ होलो सर्कल. हाँ सर उससे करेगा तो ज्यादा अच्छा लगेगा. लो तो भाई तुम्हारी बात को मैं टाल नहीं सकता हूँ. तो होलो सर्कल बना दिया. लेकिन होलो सर्कल बनाना थोड़ा मेरे लिए डिफिकल्ट है क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा डिफिकल्ट दिख रहा है. होलो सर्कल बनाना बड़ा बनाना पड़ेगा मुझे. ऐसा बड़ा बना दिया. चलो ठीक है. ओके नाउ सी. सी को मैं फिर से ब्लू लाइन से दिखा रहा हूँ. सी इज योर 4 to 9. 4 इंक्लूडेड
9 ये यहां से यहां तक हो गया. तो व्हाट इज ए यूनियन सी? ए यूनियन सी मतलब एंटायर -7 to -9. लेकिन ये हमारा पार्ट, दिस पार्ट 3 to 4 वाला पार्ट का गैप है, ये नहीं है हमारे पास. तो इसको लिखने के 2-3 तरीके होते हैं, 2 मेथड्स होते हैं इसको एक्सेप्ट को लिखने के लिए. तो वो मैं आपको बताता हूँ कैसे लिखते हैं, हाउ वी विल राइट दिस थिंग. एक तो ये तरीका है, वन मेथड इज व्हाट कि ओपन इंटरवल -7 to -9, 9 पे ये क्लोज हो जाएगा, -7 to -9. -7 to -9 में हम लोगों ने 3 to 4 का एरिया भी इंक्लूड कर दिया है. तो इसमें से हम लोग क्या करेंगे, माइनस कर देंगे. माइनस कहां से कहां तक? 3 to 4. बट 3 इंक्लूड करना है, वी हैव टू इंक्लूड. सो आई कीप एज ए ओपन ब्रैकेट. एंड 4 को एक्सक्लूड करना, 4 को भी इंक्लूड करना है. तो वी विल पुट एज ए ओपन इंटरवल, ओपन इंटरवल माइनस ओपन इंटरवल ऑफ 3 to 4. सर जो इंक्लूड करना है वो तो फिर क्लोज्ड ब्रैकेट होगा ना? नहीं नहीं नहीं, व्हाट आई एम सेइंग, इंक्लूड करने वाला चीज तो हमने ऑलरेडी यहां पे ले चुके हैं. ऑलरेडी वी आर टेकन -7 to -9, हमें 1 इंक्लूड करना है तो इसमें है, 4 इंक्लूड करना है तो इसमें है, 7 इंक्लूड करना है तो इसमें है, 3 इंक्लूड करना है तो इसमें है, 4 इंक्लूड करना है तो इसमें है. हमें एक्सक्लूड क्या करना है सर? हमें 3 को, हमें 4 का बीच का एक्सक्लूड करना है ना, एक्सक्लूड करना है. तो एक्सक्लूड करने को माइनस किया वहां पे, जो पार्ट हमें एक्सक्लूड करना है दैट वी विल पुट एज ए माइनस ऑफ दैट. माइनस ऑफ दैट का मतलब कॉम्प्लीमेंट उसका कर दिया, हम लोगों ने माइनस हटा दिया, वहां से निकाल करके वो पार्ट को हमने बाहर कर दिया. लेकिन 3 हमारा इंक्लूड करना है. इंक्लूड तो ऑलरेडी हमारा कहां पे है, वेयर इज अवर 3? 3 इज बिलोंगिंग इन दिस इंटरवल. वेयर इज 4? 4 इज ऑलरेडी इन दिस इंटरवल. ये 3-4 तो ऑलरेडी हमने ले ही चुके हैं, क्योंकि वी आर सेइंग दैट -7 to -9, -7 को छोड़ करके 9 तक हमने सारी वैल्यूज ले चुके हैं. All values included from the -7, except of -7 till -9. ये हम लोग ले चुके हैं, 9 भी उसमें include किया हुआ है. तो अभी अपने को क्या करना है कि उसमें 3 को तो रखना ही रखना है, we have to keep the 3. But हमें 3 को क्या करना है, अभी वहां से अपने 3 के बाद की वैल्यू है जो आफ्टर द 3, दिस वन, दिस पार्ट, ये इंटरवल छोटा सा 4 ना सर. हाँ, 3 to 4 हमें क्या करना है, बाहर करना है. लेकिन 4 इंक्लूड नहीं होना चाहिए, जो हम लोग सब्ट्रैक्ट कर रहे हैं वो हमारा इस इंटरवल में आना चाहिए. अगर तो आपने इंक्लूड करना तो बोला, इसलिए हम लोग को लगा कि हाँ सर इंक्लूड, ओके इंक्लूड करने का, इंक्लूड करने का मतलब है कि इंक्लूड हमें इधर करना है, वी हैव टू ऑब्जर्व दैट हियर. आपने जब भी माइनस किया ना सर, तभी आपने बोला कि 3 और 4 इंक्लूड करना है, इसलिए हम लोग कंफ्यूज हो गए. और हाँ सर, हाँ सर, ओके अभी क्लियर हो गया ना, कि अभी मैंने जो बोला कि हमें 3-4 इंक्लूड करना है. समझ गया सर, अब समझ गए. इंक्लूड इधर करना है. अगर हमें इसको एक्सक्लूड करना होता तो फिर हम लोग वैसे बात करते, इसे थोड़ा सा उल्टा बोलते हैं, हो सकता है. अनदर मेथड इसको रिप्रेजेंट करने का एक दूसरा भी मेथड है, द सेकेंड मेथड इज ऑल्सो यू कैन राइट लाइक दैट, वी कैन राइट लाइक दैट सिंपल, द 7 to 3 क्लोज, फिर हम लोग ऐसा यूनियन बोल देंगे, क्लोज 4 to 9 क्लोज. This one is also method to represent this thing. तो ये ऐसा माइनस करके भी लिख सकते हो और ऐसा यूनियन करके भी लिख सकते हो. Both are the method are acceptable. ये दोनों method आपको सीखना चाहिए. Is it clear? एक मैं इसमें complement का भी बता देता हूँ. एक मैं complement का भी बता देता हूँ, जिससे आप लोग easily समझ सकते हो. मैं ले लेता हूँ सेवेंथ पार्ट हम लोग कंसीडर कर लेते हैं. रेस्ट आई होप सो कि आप लोग करोगे सेवेंथ पार्ट. थोड़ा सा नीचे ले लेता हूँ डायग्राम के लिए. तो सेम एज वेल एज वी विल ड्रॉ द रियल लाइन, एक रियल लाइन ड्रॉ कर लेंगे यहाँ पे, और उसके बीच में कहीं पे जीरो मार्किंग कर लेंगे, यहाँ पे जीरो मार्किंग कर लेंगे. नाउ ए कॉम्प्लीमेंट बी, द वेरी फर्स्ट यू हैव टू थिंक अबाउट द ए कॉम्प्लीमेंट. व्हाट इज द ए कॉम्प्लीमेंट? ए कॉम्प्लीमेंट इज व्हाट? एक्सक्लूडिंग ए, एक्सक्लूडिंग ए ऑल इंटायर रियल लाइंस, इंक्लूडिंग ए मतलब यहाँ पे अगर आप ये करते हो -1, -2,
माइनस थ्री, माइनस फोर, माइनस फाइव, ये टिल टू यहाँ पे मैंने लिख दिया माइनस सेवन, हियर वन टू थ्री, एंड बी इज योर बी इज टू, टू से लेकर के थ्री, थ्री फोर फाइव सिक्स. माई डियर फ्रेंड, माई डियर स्टूडेंट, ए कॉम्प्लीमेंट, व्हाट डू यू मीन बाय ए कॉम्प्लीमेंट? मतलब ए कॉम्प्लीमेंट इज व्हाट? दैट इज एक्स सच दैट बिलोंगिंग टू एक्स डज नॉट बिलोंग्स इन ओपन इंटरवल ऑफ माइनस सेवन कॉमा क्लोज इंटरवल ऑफ थ्री. तो ये एरिया हम लोग ले ही नहीं सकते हैं, वी कांट कंसिडर इट. तो मैं उसको पहले से ही ब्लॉक करके रखता हूँ रेड लाइन से. सेवन पे होलो सर्कल रहेगा और यहां से लेकर के थ्री तक, ये थ्री पे डॉट रहेगा, ये इतना एरिया हम लोग कंसिडर नहीं कर सकते हैं. नाउ विच एरिया वी हैव टू कंसिडर? और टू हमारा टू और सी बी क्या है? व्हाट इज योर बी? फ्रॉम टू टू सिक्स, टू पे हम, हाँ टू पे हमारा डॉट है और सिक्स तक हमारा यहाँ पे एरिया है. तो ये रेड लाइन कहता है कि टू से थ्री तक आप ले ही नहीं सकते हो, यू कांट कंसिडर इट. तो व्हाट आर द कॉमन, मतलब रेड लाइन के बाहर के सारे, द रेड लाइन, ये जो व्हाट एवर द पार्ट ऑफ द रेड लाइन आफ्टर द रेड लाइन एंटायर इज योर ए कॉम्प्लीमेंट, मतलब सारा का सारा ए कॉम्प्लीमेंट है. और बी कहां से कहां तक है? ये टू से लेकर के सिक्स तक है. तो इसका कॉमन पार्ट क्या हुआ? व्हाट इज द कॉमन पार्ट? ए कॉम्प्लीमेंट, ए कॉम्प्लीमेंट इंटरसेक्शन बी, दैट कॉमन पार्ट विल बी व्हाट? ये थ्री को हम लोग छोड़ देंगे, थ्री को नहीं ले सकते, वी कांट कंसिडर एज ओपन. तो थ्री के प्लेस पे हमें ओपन रखना पड़ेगा, सेमी ओपन ब्रैकेट ना सर, सेमी ओपन ब्रैकेट, थ्री टू सिक्स, सिक्स पे क्लोज. सर इसमें हमें सेवन भी इंक्लूड करना, माइनस सेवन भी इंक्लूड करना पड़ेगा ना? माइनस सेवन भी इंक्लूड करना है, माइनस सेवन लेकिन कॉमन चाहिए ना, बी में भी होना चाहिए ना, वी वांट टू कॉमन व्हिच इज बिलोंगिंग इन बी. हाँ सर, सॉरी सर, आपको बी को भी ऑब्जर्व करना है. किसको ऑब्जर्व करना है? ए को भी ऑब्जर्व करना, ए कॉम्प्लीमेंट को ऑब्जर्व करना है और बी को भी ऑब्जर्व करना है आपको साइमल्टेनियसली, क्योंकि उसके साथ आपका कॉम्प्लीमेंट चाहिए. हाँ, अगर हमें वो इंटरसेक्शन निकालना, इंटरसेक्शन की जगह पे यूनियन निकालना होता तो फिर हम लोग वो सब सारी चीजें हम लोग देखते थे. सर आप इस सेवन पर वापस समझा सकते हैं एक बार? बिल्कुल समझा सकता हूँ सर, प्लीज वापस समझाइए. हाँ कंफ्यूज हो गया सर. हाँ कंफ्यूज हो गया, मुझे पता था कि आप कंफ्यूज हो गए, इसलिए मैंने रुका रहा, आप लोग को होल्ड करके रुका रहा यहाँ पे. ठीक है, सबसे पहले आपको ए कॉम्प्लीमेंट रियल लाइन पे ड्रॉ करनी है. What is your A complement? A complement को real line पे हम draw करते हैं. अब हम लोग इसको नया diagram लेते हैं. मैं फिर से बता रहा हूँ यहाँ पे. ये ऊपर वाली लाइन को मैं शायद से रफ कर सकता हूँ. आप लोग ये हाँ सर. मैं ये पार्ट को थोड़ा सा रफ कर लेता हूँ, ये पार्ट को यहाँ तक ये बताने के लिए. सबसे पहले आपको real line पे A complement हम लोग draw करेंगे. What is your A complement? If you have to represent A complement according to this value of A, A complement आप बोल चुके होगी क्या है, what is this, x such that x does not belong minus open interval of minus 7 to 3 close. Three. तो इसको अगर real line पे हमें draw करना है तो हम कैसे करेंगे, ये आप लोग से पहले से बताइए मुझे. इसको रियल लाइन पे ड्रॉ करेंगे तो यहाँ पे बीच में कहीं पे हम लोग क्या पुट करेंगे, वी विल मार्क ऐसे जीरो, यहाँ पे जीरो मार्क कर लिया, यहाँ पे माइनस वन, यहाँ पे माइनस टू, माइनस थ्री, माइनस फोर, माइनस फाइव, माइनस सिक्स और माइनस सेवन. माइनस सेवन पॉइंट इंपॉर्टेंट है इसलिए मैंने मार्क कर लिया, माइनस एट, कुछ वैल्यूज इधर भी मैं लिख लेता हूँ, माइनस नाइन, माइनस टेन लाइक दिस, और हियर वन टू थ्री फोर फाइव, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सो वन, ये ऐसा चलता रहेगा. नाउ यू टेल मी कि हाउ वी मार्क ऐसे ए कॉम्प्लीमेंट, ए कॉम्प्लीमेंट, ए कॉम्प्लीमेंट को मैं ग्रीन कलर से लेता हूँ, ब्लू कलर से लेता हूँ. तो वी विल दिस टाइम ए कॉम्प्लीमेंट मतलब वो माइनस सेवन इंक्लूड होगा. देखो लुक हियर, ये ओपन इंटरवल है. ओपन इंटरवल का मतलब क्या हुआ कि माइनस सेवन इसमें इंक्लूड नहीं है लेकिन हमारे ए कॉम्प्लीमेंट में इंक्लूड होगा. अब आप इसका उल्टा सोचो कि माइनस सेवन ए में नहीं है तो ए कॉम्प्लीमेंट में होगा. माइनस सेवन इज बिलोंगिंग ए, माइनस सेवन ए में बिलोंग कर रहा है क्या?
नहीं, तो कहां पे बिलोंग करेगा? वो ए कॉम्प्लीमेंट में कंपलसरी बिलोंग करेगा। तो ये यहां से लेकर के यहां तक ये पूरा इनफाइनाइट रेस चला जाएगा वहां तक। अब यहाँ पे क्लोज इंटरवल ऑफ थ्री, देखो यहाँ पे क्लोज, यहाँ पे फोकस करो, क्लोज इंटरवल ऑफ थ्री, ये क्लोज इंटरवल ऑफ थ्री है। तो क्लोज इंटरवल थ्री ए में बिलोंग कर रहा है, तो थ्री हमारा ए कॉम्प्लीमेंट में बिलोंग नहीं करेगा, तो थ्री बिलोंग नहीं करेगा। तो थ्री को यहां से छोड़ करके थ्री के ऊपर हमारा ऐसा सर्कल रहेगा और उसके बाद के इधर की पूरी वैल्यूज इनफाइनाइट तक। तो व्हाट इज योर एक्चुअली, व्हाट इज योर ए, अगर हम लोग ए को क्या बोलेंगे, व्हाट इज योर ए कॉम्प्लीमेंट वैल्यू, ए कॉम्प्लीमेंट वैल्यू हुआ क्या इवेंचुअली, माइनस इंफिनिटी टू माइनस सेवन क्लोज यूनियन, ये ओपन ऑफ थ्री टू पॉजिटिव इंफिनिटी, ये इतनी सारी वैल्यूज ए कॉम्प्लीमेंट की होगी। ये इतना सारा वैल्यूज कैसा हो गया ए कॉम्प्लीमेंट का। अब इसके साथ इंटरसेक्शन किसका करना है, बी का इंटरसेक्शन करना है। तो ना अब यहां पे मैं लिख देता हूं, ये मैंने इसलिए पहले पार्ट नहीं लिखा था कि आपको ए कॉम्प्लीमेंट मुझे समझाना पड़ेगा कि ए कॉम्प्लीमेंट इज इक्वल टू एक्स सच दैट एक्स डस नॉट बिलोंग इन माइनस सेवन टू थ्री क्लोज। तो आखिर एक्चुअली ये बिलोंग कहां करेगा, तो व्हाट आर द वैल्यू, अब वो वैल्यूज क्या होगा, माइनस इंफिनिटिव टू सेवन क्लोज, यहाँ पे सेवन पे क्लोज होगा यूनियन, फिर कहां से कहां तक आएगा, माइनस सेवन से थ्री के बीच का नहीं होगा, तो थ्री के पास ओपन, ओपन टू इंफिनिटी, और इंफिनिटी पे हमेशा हम लोग ओपन ब्रैकेट ही रखते हैं, क्लोज नहीं रख सकते हो सर, उधर पॉजिटिव इंफिनिटी होगा। या एग्री सर, माइनस इंफिनिटी टू माइनस सेवन होगा ना, माइनस सेवन, यस टाइपिंग मिस्टेक, दिस इज योर ए कॉम्प्लीमेंट। अब उसके साथ बी का आपको इंटरसेक्शन करना है, और बी क्या कहता है कि टू से सिक्स है, तो हम लोग इसमें कॉमन पार्ट टू आता है क्या, इन दिस ब्लू लाइन इज कॉमन पार्ट वी हैव टू, नो नो सर, हम लोग कहां तक, अच्छा हमारा लिमिटेशन बी का लिमिटेशन कहां तक है, बी का लिमिटेशन तो ये लेकर सिक्स, टू इंक्लूड रहे और ये सिक्स भी इंक्लूड है, तो आप बताइए कि लाइन का ओवरलैपिंग कितना हुआ, हाउ मच इज ओवरलैपिंग इन बिटवीन लाइन, ये देख रहे हैं ना ओपन इंटरवल, ये होलो वाला जो थ्री है वो थ्री बिलोंग कर रहा है इसमें, ये थ्री होलो वाला बिलोंग कर रहा है, एंड लास्ट में कैसा बिलोंग कर रहा है, सिक्स इसमें बिलोंग कर रहा है, तो सिक्स इसमें क्लोज हो गया क्योंकि सिक्स बी में भी बिलोंग कर रहा है, तो दिस पार्ट इज ओवरलैपिंग, और बकाया रेस्ट पार्ट तो आपका एक कॉम्प्लीमेंट का है, उसमें बी का तो इंटरेस्ट कॉमन पार्ट आ ही नहीं रहा है। आर यू गेटिंग माय पॉइंट, यस सर, डू अंडरस्टैंड, गुड, यस सर, सर सर वन मिनट कॉपी कर ले, हाँ हाँ श्योर थोड़ा सा लिटिल बिट कंफ्यूजिंग था, इसके लिए मैंने आपको हाईलाइटेड किया, और रेस्ट पार्ट ऑफ दिस क्वेश्चन विल बी होमवर्क, मैं इसलिए सब सारे क्वेश्चन मैं अपने सामने ही डिस्कस कर सकता था, लेकिन मैं नहीं कर रहा हूँ जानबूझ करके, थोड़ा आप भी अपना दिमाग डालो और पुट कर सकते हैं। यहाँ पे छोटा सा मैं हिंट देता हूँ कि सपोज वी हैव टू फाइंड ए माइनस बी, तो वी नेवर थिंक अबाउट ए माइनस बी, वी थिंक अबाउट व्हाट, ए इंटरसेक्शन बी कॉम्प्लीमेंट के बारे में सोचेंगे। हियर दे आर आस्किंग बी माइनस सी, तो बी माइनस सी नहीं पूछ हम लोग थिंक करेंगे, वी विल थिंक अबाउट व्हाट, बी इंटरसेक्शन सी कॉम्प्लीमेंट, सी कॉम्प्लीमेंट के बारे में थिंक करेंगे। रेस्ट पार्ट में थोड़ा सा अपना आप इनपुट देना। तो इन दिस सेट थ्योरी वी लर्न इट अबाउट हाउ टू एड इट द टू सेट्स, हाउ वी सब्ट्रैक्ट इट द टू सेट्स, ये सब सारी चीजें हम लोग सीख चुके हैं, एंड आल्सो वी लर्न इट सम ऑपरेशन कॉम्प्लीमेंट दिस ऑल थिंग्स। अब हम लोग सीखने जा रहे हैं, टुडे वी आर गोइंग टू लर्न इट कि हाउ टू मल्टीप्लाई द टू सेट्स, मल्टीप्लीकेशन कैसे होगा टू सेट्स का, हाउ वी मल्टीप्लाई द टू सेट्स। तो टू सेट्स को मल्टीप्लीकेशन समझने के लिए सबसे पहले आपको थोड़ा सा समझना पड़ेगा कार्टेशियन प्रोडक्ट, इसको बोलते हैं मल्टीप्लीकेशन ऑफ द टू सेट्स को कार्टेशियन प्रोडक्ट बोलते हैं, इट्स नोन एज ए कार्टेशियन प्रोडक्ट। आपका स्किल सेट नहीं हुआ,
स्क्रीन तो ऑलरेडी शेयर है, मैंने तो कुछ किया ही नहीं। हाँ सर शेयर है। ओके ये पेज हो गया तो मैं आगे, हम लोग आगे बढ़े। हाँ सर। यस सर। वन मिनट सर, वन मिनट सर। वेट फास्ट। Done, sir. Okay. Very good. आज हम लोग कुछ नया सीखेंगे. Today we will learn the some new thing. ये totally आपके लिए new है, because आप लोगों ने ये कोई भी इसके previous वाले चीजें तो आप लोगों ने थोड़े बहुत कहीं ना कहीं किए थे set theory के, but ये rest part totally new है. इसको थोड़ा ध्यान से समझना. आप काफी important है. Are you getting my point? So now yes, they will learn it. The new chapter that is known as a relation. In the relation, we have to learn it ki how to multiply the two sets. Two sets ka multiplication rahega. That multiplication is known as a Cartesian product. Multiplication is also called as a product. आप लोगों ने ये जानते होंगे. तो उसके लिए सबसे पहले product सीखने से पहले very first we have to learn it order pair. What is the order pair? We have one a notation. A pair, pair means, all of you know that pair means it is not a single quantity, it is a double quantity. Abhi tak aap logon ne jitne bhi number system aapne set theory mein jitne bhi operation seekhe the wo one dimension tha. Now today we are going to understood about the two dimension. Two dimension ka bahut hi familiar diagram aap log seekh chuke ho, that is x axis and y axis. This is your two dimension diagram. देखो real line अभी हम लोग बात कर रहे थे, तो real line ये one dimension diagram था. अब हम लोग two dimension diagram के बारे में बात करेंगे. तो order pair क्या होता है वो पहले आपको समझना पड़ेगा. Then we will discuss about the Cartesian product. A pair like that. A pair A comma B. माय डियर फ्रेंड, माय डियर स्टूडेंट, आप यहाँ पे ओपन और क्लोज इंटरवल का कोई कॉन्सेप्ट यहाँ पे यूज नहीं करोगे. ये लिखने का नोटेशन है. ये ब्रैकेट में क्वांटिटी लिखी हुई है ए कॉमा बी. ये किसी भी तरह का इंटरवल नहीं है. एक नंबर ए है, एक नंबर बी है. ये दो नंबर्स हैं. अ पेयर ऑफ पेयर ए कॉमा बी, जैसे आप कोऑर्डिनेट सिस्टम में लिखते हो ना एक्स कॉमा वाई, सेम थिंग आई एम डूइंग हियर. वैसे आप लोग लिखते हो ना कि 2.3 कार्टेशियन प्लेन में ऐसा लिखते थे कि ये 2 यूनिट फ्रॉम एक्स एक्सिस, 3 यूनिट फ्रॉम वाई एक्सिस, इसके आगे बढ़ते थे, इसके ऊपर जाकर के डॉट लगाते थे. तो दिस पॉइंट इज 2.3. तो इट इज ए लोकेशन ऑफ ए सिंगल नंबर. तो वैसे सेम एज वेल एज ऐसा समझ सकते हो कि ये कोऑर्डिनेट सिस्टम जैसा है. ठीक है, लिटिल बिट कोऑर्डिनेट सिस्टम ही है. अ पेयर ए कॉमा बी ऑफ नंबर number such that the order of the number is important. Order of the number is important. That means order of the number नंबर इस की जगह पे अपीयर इज इम्पोर्टेंट. जो भी आप नंबर अपीयर करते हो, मैं सीधा सीधा आपसे बोल सकता हूं, जैसे हम लोग समझते हैं कि 2.3 ये नंबर जो अपीयर हो रहा है आपके सामने 2 और 3, तो 2 एक अलग इंफॉर्मेशन जनरेट करता है, 3 एक अलग इंफॉर्मेशन जनरेट करता है. लेकिन अगर 3.2 बोलोगे कोऑर्डिनेट सिस्टम में, जैसे हम लोग ये सीख चुके हो कि 2.3 का मीनिंग क्या हुआ कि 2 यूनिट ऑन एक्स एक्सिस, 3 यूनिट ऑन वाई एक्सिस, इसके आगे बढ़ते थे और इसके ऊपर जाते थे, ये आपका कोऑर्डिनेट होगा 2.3. तो ये नंबर का अपीयरेंस इंपॉर्टेंट है. लेकिन 3.2 इज द डिफरेंट नंबर. ये 3 यूनिट ऑन एक्स एक्सिस, 2 यूनिट ऑन वाई एक्सिस, ये यहाँ पे जाकर के आपका नंबर लोगे तो ये आपका 3.2 नंबर आएगा. तो दीज आर द टू डिफरेंट पॉइंट्स.
लेकिन सेट थ्योरी में ए कॉमा बी एंड बी कॉमा ए दीज आर द सेम सेट, ये दोनों सेम सेट है, ये इक्वल सेट बोले जाएंगे, दीज आर टू आर इक्वल सेट्स। यहाँ पे ऑर्डर मतलब नंबर का अपियरेंस इंपॉर्टेंट नहीं होता है इन सेट थ्योरी, द अपियरेंस ऑफ द नंबर इज नॉट इम्पोर्टेंट, लेकिन ये ऑर्डर पेयर में हम लोग क्या बोल रहे हैं कि अपियरेंस ऑफ द नंबर इज वेरी इंपॉर्टेंट, आपका जो भी अपियर होता है नंबर वही हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। सिमिलर टू योर क्वाड्रेंट सिस्टम, जैसे क्वाड्रेंट सिस्टम में आप बोलते हो ना कि 2.3 इज अ डिफरेंट नंबर एंड 3.2 इज अ डिफरेंट नंबर, हमने उसके प्लेस को चेंज कर दिया, तो ये अलग पेयर बोला जाएगा, 2.3 एक अलग पेयर होगा, 3.2 इज अ डिफरेंट पेयर। तो सेम थिंग वी आर सेइंग दैट अ पेयर नंबर ऑफ ए कॉमा बी इज कॉल्ड एज ए ऑर्डर पेयर, ये इसी को हम लोग ऑर्डर पेयर बोलते हैं, वेयर नंबर इज वेरी इंपॉर्टेंट, ये इसका नंबर जो है वो काफी इंपॉर्टेंट होना चाहिए, तो उसको हम लोग बोल देंगे कि दिस इज कॉल्ड ऑर्डर पेयर, इज कॉल्ड ऑर्डर पेयर, इसको हम लोग ऑर्डर पेयर बोलते हैं। इसमें से एक आप ये नोट करके लिख लेना, मैं ऐसा इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये सेट, इसको आप ज्यादातर अगर आप अंडरस्टूड करोगे कोऑर्डिनेट सिस्टम से तो वो आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आएगा। नोट, ए कॉमा बी इज नॉट इक्वल टू बी कॉमा ए, दिस इज द टोटली डिफरेंट। सर ऑर्डर पेयर नहीं समझा, ऑर्डर पेयर कोऑर्डिनेट सिस्टम समझ में आता है 2.3, ये एक लिखने का, ये एक लिखने का रिप्रेजेंट, दो नंबर है, एक नंबर आपका 2 है और एक नंबर दूसरा नंबर 3 है, 2 नंबर ऑन एक्स एक्सिस, 3 नंबर ऑन वाई एक्सिस, ये इसको ऐसा करके लिखते हैं, इसको 2.3 अगर हम लोग ऐसा रिप्रेजेंट कर दिया तो ये एक पॉइंट को रिप्रेजेंट करता है, इट्स रिप्रेजेंट ए पॉइंट, द लोकेशन ऑफ दैट पॉइंट इज 2 यूनिट फ्रॉम एक्स एक्सिस एंड 3 यूनिट फ्रॉम द वाई एक्सिस। ये इस तरह के ब्रैकेट का मीनिंग होता है कोऑर्डिनेट सिस्टम में। सेम एज वेल एज इफ आई राइट 2.3 ऐसा हम लोग एक अरेंज करके लिख देते हैं, तो दिस टाइप ऑफ ब्रैकेट इज नोन एज ए ऑर्डर पेयर, इसको हम लोग बोलते हैं, इस ब्रैकेट को क्या बोलते हैं, ऑर्डर पेयर बोलते हैं। ओके सर, थैंक यू। ऑर्डर पेयर, दिस ब्रैकेट इज नोन एज ए ऑर्डर पेयर, इज इट क्लियर? अब ये ऑर्डर पेयर कैसे सेट थ्योरी, ये ऑर्डर पेयर सेट थ्योरी में कैसे फाइंड आउट करते हैं, ये हम अभी आगे रिसेंटली सीखेंगे। तो ऑर्डर पेयर, जैसे कोई भी ऑर्डर पेयर करते हो, 2.3 ये एक नंबर हुआ, दिस इज द वन नंबर विच रिप्रेजेंट अ पॉइंट, आप ऐसा बोलते हो 3.4 तो ये दूसरा नंबर हुआ, आप बोलते हो 4.5 ये एक नेक्स्ट एलिमेंट हुआ, दीज आर द डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट, अगर आप इसे एक ऐसा बॉक्स एक सेट में रिप्रेजेंट कर देते हो, तो दिस टाइप ऑफ सेट इज कॉल्ड एज ए कार्टेशियन सेट, कार्टेशियन प्रोडक्ट सेट, दिस टाइप ऑफ सेट इज नोन एज ए कार्टेशियन प्रोडक्ट सेट। ठीक है, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, टू डायमेंशन है, या नेक्स्ट हम लोग सीखेंगे कार्टेशियन प्रोडक्ट। कार्टेशियन प्रोडक्ट ऑफ द टू सेट्स, पहले इसे न्यूमेरिकल से समझाता हूं, फिर इसको हम लोग थियोरेटिकल करेंगे। इसका न्यूमेरिकल करना इजी है, अगर हम लोग कार्टेशियन प्रोडक्ट ऑफ द टू सेट, टू सेट्स बोले जा रहे हैं, तो अगर मैंने एक सेट ए ले लिया और दूसरा सेट बी ले लिया, तो दिस ए क्रॉस बी, ये ऐसा क्रॉस ऐसा लिखते हैं बी, इज कॉल्ड एज ए कार्टेशियन, इसको हम लोग बोलेंगे कार्टेशियन प्रोडक्ट। कार्टेशियन प्रोडक्ट, ये इस तरह का ए क्रॉस बी बोलेंगे ऐसा करके। अब इसे फाइंड कैसे करते हैं वो देखो, भाई मैं एक एग्जाम्पल मैं लेता हूँ, ए सेट इज 1.2 एंड बी इज वन अनदर सेट वेयर द एलिमेंट इज ए बी सी, नाउ वी वांट टू ए क्रॉस बी, ए क्रॉस बी इज व्हाट, द ए क्रॉस बी कार्टेशियन प्रोडक्ट ऑफ द टू सेट इज द सेट ऑफ ऑर्डर पेयर, इज द सेट ऑफ ऑर्डर पेयर, ये इसके सारे एलिमेंट, अगर इसको हम लोग सिंबोलिकली लिखेंगे तो ये ए कॉमा बी ऐसा ऑर्डर पेयर मिलेगा, सच दैट ए इज बिलोंगिंग टू ए एंड बी इज बिलोंगिंग टू बी, ऐसा हम लोग करके प्रोडक्ट बनाएंगे।
तो ये फाइंड करना बड़ा इजी है, न्यूमेरिकली फाइंड आउट करना बहुत इजी है। सबसे पहले हम लोग यहां से ए को पकड़ लेंगे, ए का फर्स्ट एलिमेंट ले लिया और बी के साथ पेयर करते जाएंगे, बी के साथ फर्स्ट एलिमेंट लिया उसको छोड़ेंगे नहीं, वो बी के साथ हम लोग पेयर करते जाएंगे। तो पहला एलिमेंट क्या होगा, हमने ए को फर्स्ट एलिमेंट ले लिया और इसके साथ हम लोग पेयर करेंगे ए के साथ, तो यहाँ पे ए लिख दिया। फिर वन को हम लोग किसके साथ पेयर करेंगे, बी के साथ, तो नेक्स्ट एलिमेंट विल बी वन कॉमा बी। फिर वन को हम लोग किसके साथ पेयर करेंगे, सी के साथ, तो वन कॉमा सी। अब ये आपका वन का पेयरिंग हो गया, डन। अब हम लोग ऐसे टू को लेंगे, टू को भी सबके साथ पेयर करते जाएंगे, टू कॉमा ए लेंगे, फिर क्या लेंगे, टू कॉमा बी, एंड फिर क्या लेंगे, टू कॉमा सी। ये हम लोगों ने ऑर्डर पेयर बना लिया, दिस इज नोन एज ए क्रॉस बी। इसका न्यूमेरिकली बड़ा इजी है, कुछ भी नहीं है इसमें। बी क्रॉस ए सर, बी क्रॉस ए, लेट मी कंप्लीट देन यू विल आस्क एनी क्वेश्चन। बी कॉमा ए, बी कॉमा ए मींस व्हाट इज दिस, व्हाट इज दिस बी कॉमा ए, दैट एलिमेंट शुड बी बी कॉमा ए सच दैट बी बिलोंग्स टू बी, स्मॉल बी बिलोंग्स टू बी एंड अपियरेंस ऑफ द नंबर। देखो यहां पे पहले बी के सेट के नंबर अपियर होंगे, फिर ए सेट के नंबर अपियर होंगे। देखो ए क्रॉस बी में पहला एलिमेंट, ये पहले सारे एलिमेंट किसके, कौन से सेट के हैं, वो ए के हैं, लेकिन ए क्रॉस बी बोल रहे हो। अगर बी क्रॉस ए बोलोगे तो पहला एलिमेंट किसके सेट का आएगा, बी के सेट का आएगा। अब बी का जो है वो पेयर करेगा ए के साथ, तो दिस विल बी बी क्रॉस ए विल बी व्हाट, दैट इज ए कॉमा वन, ए कॉमा टू, ए कॉमा टू, ए कॉमा टू। नाउ नेक्स्ट वन बी का, हम लोग अब ये बी को पकड़ेंगे और इसके साथ पेयर करेंगे, तो बी कॉमा वन और फिर क्या होगा, बी कॉमा टू, ये इसके साथ पेयर हो गया बी कॉमा टू। अब हम लोग सी को पकड़ेंगे, सी को ए के साथ पेयर करेंगे। देखो इसमें इंपॉर्टेंट है हम किसको किसके साथ पेयर कर रहे हैं, दैट इज द इंपॉर्टेंट पार्ट। अगर ए क्रॉस बी बोल रहे हो तो ए के एलिमेंट को बी के साथ पेयर करना पड़ेगा, अगर आप बी क्रॉस ए बोल रहे हो तो बी के एलिमेंट को ए के साथ पेयर करना पड़ेगा, दैट इज अ डिफरेंट बिटवीन ए क्रॉस बी। इसमें अपियर, व्हाट आई एम सेइंग दैट कि अपियरेंस ऑफ द नंबर इज वेरी इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट कंसर्न ऑफ द अपियरेंस ऑफ द नंबर। आपका जो ए क्रॉस बी बोलते हो तो उसमें फर्स्ट एलिमेंट ए के एलिमेंट होने चाहिए और सेकेंड एलिमेंट किसके होने चाहिए, बी के एलिमेंट होने चाहिए। लेकिन अगर आप वही बी क्रॉस ए बोलते हो तो बी के पहले एलिमेंट होने चाहिए फिर ए के एलिमेंट होने चाहिए। अब बी के, हम लोग बी क्रॉस ए में क्या कर रहे हैं, बी के एलिमेंट को ए के साथ पेयर कर रहे हैं, तो बी का एलिमेंट, पहला एलिमेंट क्या है, ए, ए को हम लोग किसके साथ पेयर कर रहे हैं, ए के साथ। तो यहाँ पे ए के दो ही एलिमेंट है, तो ए जो हमारा स्मॉल ए, ए वन के साथ एलिमेंट होगा, ए हमारा किसके साथ पेयर होगा, टू के साथ होगा। अब ए का पेयर हो गया ए ओवर, बी का पेयर लेंगे फिर देन वो पेयर बनाएगा ए के साथ, फिर बी किसके साथ पेयर बनाएगा, टू के साथ। फिर उसके बाद हम लोग सी को लेंगे, अब सी किसके साथ पेयर बनाएगा, फिर से वन के साथ, ए के एलिमेंट के साथ बनाएगा। तो सी का, सी ए का पहला एलिमेंट क्या है, वन, सी का दूसरा, ए का दूसरा एलिमेंट क्या है, टू, उसके साथ पेयर बना लिया। तो दिस सेट इज नोन एज ए बी क्रॉस ए एंड फर्स्ट सेट ए क्रॉस बी इज योर सेट ऑफ द ऑर्डर पेयर विच इज ए कॉमा बी, स्मॉल ए कॉमा बी, such that small a belonging to capital A and small b belonging to capital B, but b cross a, this is the set of order pair, ye sab sare set of। to my dear friend, my dear student, pehle yahan pe sabse pehle samajhne wali cheez ye hai ki cartesian product, dekho multiplication nahi bol rahe, product bol rahe, to product mein hame kuch production milega, kuch produce ho raha hai, to ye kya produce ho raha hai, this is the order pair। वो प्रोड्यूस क्या कर रहा है, ऑर्डर पेयर। ऑर्डर पेयर का बेसिक कॉन्सेप्ट क्या है, व्हाट इज द बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ ऑर्डर पेयर, दिस इज नॉट वन डायमेंशन क्वांटिटी, इट इज योर टू डायमेंशन क्वांटिटी, ये दो डायमेंशन क्वांटिटी, उसमें एक्स एक्सिस भी आएगा, वाई एक्सिस भी आएगा, उसमें दो दो सेट एक एक साथ इन्वॉल्व होंगे, एक से पहला एलिमेंट फर्स्ट सेट का होगा, दूसरा एलिमेंट दूसरे सेट का होगा। तो दैट इज ए क्रॉस बी एंड बी क्रॉस ए, दैट इज नोन एज ए कार्टेशियन प्रोडक्ट ऑफ द टू सेट्स। तो आई होप सो कि ये बहुत इजी है इसको बना लिखने के लिए, आप इसको मेटलाइज करेंगे हम लोग वर्ड में, फिर उसके बाद इस पे कुछ एक दो क्वेश्चंस करेंगे तो ये इजीली आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। और इसमें बहुत सारी नई नई चीजें आप सीखोगे, नए नए वर्ड भी सीखोगे जो कि आपने लाइफ में कभी नहीं सुना होगा, फर्स्ट टाइम आज सुनोगे एक से, बस वन बाई वन करके समझते जाओ कि सबसे पहले क्या समझना है, कार्टेशियन प्रोडक्ट। व्हाट इज द कार्टेशियन प्रोडक्ट, कार्टेशियन प्रोडक्ट इज ए सेट ऑफ ऑर्डर पेयर। लिखो, नोट करो, नोट डाउन, मुझे लिखना डिफिकल्ट होता है इसलिए मैं कुछ बोल भी सकता हूँ, आप लोगों को पेन से लिखना काफी इजी है।
तो नोट इट, कार्टेशियन प्रोडक्ट ऑफ द टू सेट्स, कार्टेशियन प्रोडक्ट ऑफ द टू सेट इज द सेट ऑफ ऑर्डर पेयर, इज द सेट ऑफ ऑर्डर पेयर. ये आपको समझना. कार्टेशियन प्रोडक्ट ऑफ द टू सेट्स इज सेट ऑफ ऑर्डर पेयर, सेट ऑफ ऑर्डर पेयर नंबर्स. सेट ऑफ ऑर्डर पेयर नंबर की जगह पे आप एलिमेंट भी बोल सकते हो. सेट ऑफ ऑर्डर पेयर एलिमेंट्स, एलिमेंट्स बोलना ज्यादा सुटेबल वर्ड है. नंबर की जगह पे आप एलिमेंट्स लिख लीजिए. ठीक है, ये हमारे समझने के लिए हो गया. अब इसका मैथमेटिकल डेफिनेशन क्या होगा वो आप लिखोगे कि लेट ए एंड बी बी टू. ये इसमें कंडीशन होता है कि ये दोनों सेट में एलिमेंट होने चाहिए, मतलब नल सेट कोई भी नहीं होना चाहिए. नॉन एम्प्टी सेट, देन ए क्रॉस बी इज कॉल्ड ये ना, ये टेक्स्ट बुक में स्पेलिंग गलत लिखी हुई है, ये एक एस एक्स्ट्रा इसमें प्रिंटिंग मिस्टेक है टेक्स्ट बुक में. मैंने ये टेक्स्ट बुक का ही लिया था. कार्टेशियन प्रोडक्ट ऑफ टू सेट, एंड इट इज defined defined as, मैं ये word mention करता हूँ, set of order pair order pairs होगा, pairs a comma b, that is a cross b is equal to, we will write a comma b such that a belongs to, small a belongs to a and small b belongs to B. Is it clear? Sir, book karna sir. Note one thing is note kar lena. If this is the important point, if n of a is equal to p element, p koi number hai, and n of b is equal to q, then n of a cross b, a cross b is equal to, a cross b is equal to p into q. Number of element you can define from here. यहां से हम लोग निकाल सकते हैं. डन हो गया. नोट कर लिया? Yes, sir. Okay, we will go to the next page. थोड़े मैं सम से करता हूँ, इसमें आपको क्लियरली समझ में आएगा. ऑर्डर पेयर खुद के सेट्स का भी बनता है, वो सब भी सारी चीजें हम लोग देखेंगे अभी. ये सब सारी चीजें मैंने आपको बता दी.
ओके हम लोग क्वेश्चन नंबर 4 से स्टार्ट करते हैं. वेरी फर्स्ट आई विल कंसीडर द क्वेश्चन नंबर 4. चलो क्वेश्चन नंबर 4 से ही स्टार्ट करते हैं. क्वेश्चन नंबर 4 हम लोग इसके सोल्यूशन स्टार्ट करते हैं. मिस्टर युवराज तिवारी, मिस्टर युवराज तिवारी, मिस्टर युवराज तिवारी, आई एम ऑडिबल? युवराज तिवारी, अगर तिवारी जी अगर आपने नेक्स्ट में मेरा अगर आपने आंसर नहीं किया तो आपका भी मैं नाम नोट करके रखता हूँ. और टुडे आई विल कॉल यू योर पेरेंट्स. मिस्टर युवराज तिवारी नहीं तो मैं इसको रिमूव कर देता हूं यहां से. दूसरा बच्चा रिमूव हो गया. मिस्टर तेज शाह, तेज शाह, आई एम ऑडिबल? यस सर. या दिस इज योर ड्यूटी. फटाक से आप आंसर देते हो, बहुत अच्छा लगता है. नाउ यू टेल मी तेज कि हाउ मेनी नंबर ऑफ एन ऑफ पी विल बी व्हाट? 3. 3, वेरी गुड. हाउ हाउ वी कैन से दैट 3? क्योंकि यहां पे 3 एलिमेंट. वेरी गुड. यस सर. और एन ऑफ क्यू विल बी हाउ मच? सर 1. ओनली 1 एलिमेंट. ठीक है. ये एक्चुअली मुझे लग रहा है कि ये 14 प्रिंटिंग मिस्टेक है क्या? 1.4 है. हां 1.4 होना चाहिए था, वो प्रिंटिंग मिस्टेक जैसा लग रहा है. हां सर. 1.4 जैसा लेना है या 14 भी हो सकता है. वी आर नॉट श्योर. अगर हमें बुक में ऐसा कॉमा नहीं दिख रहा तो वी विल कंसीडर एज़ 14. अगर ऐसा दिखता तो फिर हम लोग 1.4 लेते, तो फिर ऐसा लेते. सॉल्यूशन 1.4 के अकॉर्डिंग लेते हो? मतलब तुम पहले क्वेश्चन नहीं देख रहे, आंसर ही पहले देख रहे. देखो ये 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 पकड़ में आ जाते हैं बच्चे, कैसे करते हैं बदमाशी. पकड़ा गया. हाँ पहले बेटा क्वेश्चन नहीं देख रहा है, पहले आंसर देख रहा है कि सर कहीं मेरे से पूछ न ले. अब पहले आंसर देख करके मैं रख लेता हूँ. हाँ नहीं सर, शाना है सर, शाना नहीं सर. दो है ना इसीलिए. ओके दो है ना इसलिए. मैं इसमें 1.4 ही ले लेता हूँ. Then Shah, Mr. Shah, how many element in this N of Q? Sir, 2 elements. 2 elements. So then what will be the possible number of element between A cross P cross Q? How many element we have? Sir, 6. 6 element will possible in P cross Q. And these all 6 element should be in form of order pair. ये 6 के 6 जो element होंगे, वो किस form में होंगे? Order pair के form में होंगे. ये रिमेंबर रखना. तो नाउ वी विल फाइंड द पी क्रॉस क्यू. टेल मी मिस्टर शाह, पहले हम लोग 1 को लेंगे, 1 को पकड़ेंगे यहां से. Sir, और इसके 1.1, वेरी गुड. 1.4, 1.4, 2.1, 2.1, वेरी गुड. 2.4, 1 को लिया, ये दोनों एलिमेंट के साथ हम लोगों ने पेयर कर दिया. और 2 को लिया हम लोगों ने 1 के साथ, और फिर 4 के साथ हम लोग इसको पेयर कर देंगे. वेरी गुड. यस मिस्टर शाह. 3.1 एंड 3.4. हां 3.1 3.4 मिस्टर शाह, ये मैंने आपके सामने स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा, जरा देख करके बताइए इसमें कुछ गलत है क्या? एनीथिंग इज रॉन्ग सर? ब्रैकेट. वेरी गुड. मैंने जानबूझ करके मिस्टेक किया है. किधर ब्रैकेट में मिस्टेक है सर? 2.4. माय डियर फ्रेंड, माय डियर स्टूडेंट, ये ऑर्डर पेयर काउंट नहीं होगा. अगर आप ऐसा लिखते हो तो दिस इज नॉट काउंटेबल एज ए ऑर्डर पेयर. ये ऑर्डर पेयर नहीं है, ये फिर ब्रैकेट. हाँ शुड बी इन द वो स्टैंडर्ड नोटेशन है, उन सब चीजों का ध्यान रखने का. ये ऐसा आपका ऑर्डर पेयर ही रहेगा. इसे क्लियर? और कहीं बाई मिस्टेकली आप ऐसा नहीं लिख सकते हो कि 1.1 ऐसा लिख दिया, फिर 1.4 ये ऐसा लिख दिया, कुछ भी अपने से लॉजिक लगा करके. सर है तो ये तो है ना, ऐसा तो लिया था, ये टोटली कैसा होगा?
रॉन्ग होगा. ऑर्डर पेयर का नोटेशन है, उस नोटेशन को फॉलो करना पड़ेगा. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? वेरी गुड. सो नाउ यू टेल मी कि हाउ मेनी एलिमेंट. अब यहां से काउंट कर लेते हैं, अपने इस आंसर का वेरिफिकेशन कर लेते हैं. ये फर्स्ट एलिमेंट बोला जाएगा, 1, 2, 3, 4, 5, 6. These are the six element. So therefore, from here we can say that n p cross q is equal to how much? 6. Mr. Shah. Yes, sir. I want to know one question. Ki how many subset you can form by using a element of p cross q? How many subset you can form by using the element of p cross q? मतलब आई वॉन्ट टू नो दैट कि हाउ मेनी सबसेट हैविंग दिस पी क्रॉस क्यू. यस यस टेल मी मन हितांशु. वेरी गुड सर. 2^64. अरे ये तांशु देखो, मैंने बहुत मिस्टेक कर दिया, सॉरी बोलना पड़ा उस बच्चे को. एक दूसरे बच्चे को, दूसरे चक्कर में दूसरे बच्चे को मैंने क्लास से बाहर निकाल दिया. अभी इसको मैं ज्वाइन करने के लिए बोला, मैसेज किया मुझे. हाँ हितांशु बोलो, व्हाट आर सेइंग? 2^n. 2^n नंबर ऑफ सबसेट. मिस्टर शाह आप भूल गए हो, नंबर ऑफ सबसेट दैट इज इक्वल टू 2^n. तो इस नंबर ऑफ सबसेट ऑफ p क्रॉस q इज इक्वल टू हाउ मच? 2^6. 2^6 विल बी हाउ मच? 64. Okay. Just 1 minute, बच्चों. वो एक बच्चे को मैंने बाहर कर दिया. अब उसे मैं कैसे अंदर लूं, मेरे को खुद नहीं समझ में आ रहा है. एनी फीचर्स इज हियर? अब उसका तो मेरे पास वही नहीं है, कॉन्टेक्ट नंबर ही नहीं है. चलो मैं इसको बाद में देखता हूँ. ओके, 64 सबसेट विल बी पॉसिबल. हितांशु. यस सर. कैन यू टेल मी 1, 2, any 3 डिफरेंट टाइप्स ऑफ सबसेट? थ्री डिफरेंट टाइप्स ऑफ सबसेट इन दिस कॉम्बिनेशन. 64 में से कोई भी 3, एनी 3 आउट ऑफ दिस 64. हाउ मेनी सबसेट वी हैव? 64. तो वो 64 आउट ऑफ 64 में से 3 हम लोग ऐसा मैं ट्राई कर रहा हूँ कि 3 एक सबसेट हम लोग 3 टाइप्स के डिफरेंट टाइप्स के कॉम्बिनेशन हम लोग बना सकें. बोलो सर. S1 I'm taking S1 S2 S3. These are the three subsets का नोटेशन ये होगा, सबसेट ऑफ P क्रॉस Q. और वो आपको बताना है, आप कोई भी कॉम्बिनेशन ले सकते हो. टेल मी सर. फ्रॉम दिस 6 ओनली दिस 6 आउट ऑफ 1, 1. आई तांशु आउट ऑफ 64 लेना है तो इसी में से 6 में से लेंगे ना. 1, 1, 2, 3, 1. वेरी गुड. चलो ये सेट ले लिया हम लोगों ने. और S2 क्या हो जाएगा? S2 विल बी 1, 4. 1, 4 है क्या? 1, 4. वेरी गुड. 2, 4 एंड 3, 4. वेरी गुड. ओके S3 एक कोई भी एक ऐसा एग्जांपल ले लो.
व्हाट सर S3 भी ऐसे कोई कॉम्बिनेशन बता दो मुझे तो टेल मी देयर इज द 3,6 किधर है वेयर इज द 3,6 सर आपने ही बोला ना ऐसे कोई बोल लो ऐसे आउट ऑफ दी सिक्स अच्छा ओके आउट ऑफ दी सिक्स मान ली 2,4 ओके 3,1 चलो बस इतना ही लेते हैं ओके सर वैसे हम लोग कितने सारे कॉम्बिनेशन बना सकते हैं हाउ मेनी कॉम्बिनेशन वी कैन मेक इट 64 कॉम्बिनेशन 64 हियर S1 इज सबसेट ऑफ P क्रॉस Q S1 इज सबसेट ऑफ P क्रॉस Q व्हाट इज दिस सेट व्हाट इज द प्रॉपर्टी ऑफ S1 S1 इज अ सबसेट ऑफ P क्रॉस Q S2 व्हाट इज द प्रॉपर्टी ऑफ दिस S2 सेट इज व्हाट इट इज सबसेट ऑफ P क्रॉस Q So this S1, S2, S3, which are the subset of P cross Q, is called as a relation set. एक नया सर सीधा proper subset है हाँ proper subset है relation set these three S1, S2, S3 ऐसे 64 subset बन सकते हैं these all 64 subset is called as a relation set. This is known as a relation set. What is a relation set? Relation set is the subset of any Cartesian product of the two sets. किसी भी Cartesian product के two set, किसी भी Cartesian product का आप subset ले लेते हो, तो that subset is called as a relation set. S1 यहाँ पे P cross Q का subset relation set बोला जाएगा. S1 is what? What is S1? Eventually, S1 is the subset of P cross Q. तो ये अगर हम लोग S1 को separately यहाँ पे लिखते हैं कि S1 आपका एक set है जो इस तरह से appear हो रहा है 1,1, 2,1 and 3,1 ये इसके अंदर के element हैं और इसकी property क्या है? ये property क्या रखता है? It is a subset of P cross Q. Then S1 is called relation set. रिलेशन सेट फ्रॉम सबसेट है ना हाँ तो इसीलिए उसका नाम होता है फ्रॉम पी टू क्यू सबसेट है उसी सबसेट को एक नए नेम से हम लोग पहचानते हैं फ्रॉम पी टू क्यू इट इज नोन एज ए रिलेशन सेट फ्रॉम पी टू क्यू ये S1 सेट को हम लोग एक नए नाम से पहचानेंगे दैट इज नोन एज ए रिलेशन सेट लेकिन वो रिलेशन सेट कब होगा When it will be the relation set? When it will be the subset of any Cartesian product? जब वो किसी Cartesian product का क्या होना चाहिए subset होगा तो उस subset को हम लोग एक नए नाम से पहचानेंगे That name is known as a relation set. अब आप यहाँ पे देखो relation set है ये S1 हमारा एक relation set है इस relation set में ये order pair है first, second, third. इसके पहले element हर एक pair का हर एक पेयर का फर्स्ट एलिमेंट फर्स्ट एलिमेंट ऑफ ईच पेयर ऑफ S1 सेट दैट इज इक्वल टू व्हाट 1,2,3 ये इसको हम लोग एक नए नाम से पहचानेंगे दैट इज नेम इज ऑफ दिस सेट इज डोमेन इसको हम लोग एक नए नाम से पहचानेंगे डोमेन ये सब सारे नए वर्ड आप सुन रहे हो आज व्हाट इज द रिलेशन सेट ये देखो सब एक दूसरे के अंदर से ही आएगा सबसे पहले क्या आया ऑर्डर पेयर का सेट क्या बोला जाता है कार्टेशियन प्रोडक्ट का सबसेट क्या कहा जाता है रिलेशन सेट के अंदर जो ऑर्डर पेयर है उस ऑर्डर पेयर का फर्स्ट एलिमेंट जो भी फर्स्ट एलिमेंट है उस सारे एलिमेंट को अगर हम एक जगह इकट्ठा कर दें तो उसे हम लोग डोमेन बोलेंगे What we will say that domain. और अगर उसके दूसरे एलिमेंट को सेकेंड एलिमेंट को अगर हम लोग इकट्ठा कर ले सेकेंड एलिमेंट को अगर इकट्ठा कर ले ये S1 का तो सेकेंड एलिमेंट क्या है आपका 1 ये क्या है 1 ये क्या है 1 तो सेकेंड एलिमेंट केवल एक ही एलिमेंट आता है 1 आता है तो इसको हम लोग बोलते हैं रेंज What is the name of this set is range. This so, range नहीं समझा सेकेंड एलिमेंट ऑर्डर पेयर S1 समझ में आया व्हाट इज S1
यस एस वन इज द पार्ट ऑफ पी क्रॉस क्यू. अब ऐसा कोई जरूरी नहीं कि पी क्रॉस क्यू के सारे एलिमेंट उसमें आएंगे, कुछ एलिमेंट आ सकते हैं. तो पी क्रॉस क्यू के जो एलिमेंट होगा, जो एस वन होगा, उसके अंदर जो भी एलिमेंट है उसके में दो दो एलिमेंट होंगे, दो दो नंबर होंगे, एक साथ दो दो नंबर होगा, ऑर्डर पेयर होगा. तो जो हर एक पेयर का पहला नंबर, हर एक पेयर का पहला नंबर वो डोमेन है, वो डोमेन है. और हर एक पेयर का दूसरा नंबर सेकेंड नंबर है, वो रेंज कहलाता है. That is okay, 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 लेकिन sir. ये लेकिन लेकिन ये किसके, ये किसके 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 फर्स्ट सेकेंड नंबर, दिस नॉट फ्रॉम पी क्रॉस क्यू, रिलेशन सेट. पी क्रॉस क्यू के नहीं होने चाहिए, वो किसके होने चाहिए, रिलेशन सेट. रिलेशन सेट, यस, रिलेशन सेट के होने चाहिए. और रिलेशन सेट इज व्हाट, इट इज कंपलसरी, इट इज अ सबसेट ऑफ पी क्रॉस क्यू. अब आप ये समझो कि पी क्रॉस क्यू एक कार्टेशियन प्रोडक्ट है, उसके अंदर आप कितने तरह के रिलेशन सेट बना सकते हो, हाउ मेनी टाइप्स ऑफ रिलेशन सेट यू कैन डेवलप, वो कितने तरह के बना सकते हैं, वो हितांशु ने बताया कितने सबसेट हो सकते हैं, 64 सबसेट हो सकते हैं. तो आप 64 रिलेशन बना सकते हो. मतलब P क्रॉस Q कितने तरह का रिलेशन रख सकता है, 64 टाइप्स के रिलेशन रख सकते हैं. इज इट क्लियर? उसमें से कुछ फ्रिक्वेंटली हमें सीखना है, वो रिलेशन कुछ फ्रिक्वेंटली सीखने हैं. सर, रिलेक्सिव, ट्रांजिटिव, ये इस तरह के नेम हैं टाइप ऑफ सबसेट के. हाँ बताइए सर. जैसे में, जैसे सर S3 में हमने दो कॉम्बिनेशन लिए 2.4 और 3.1, तो सर उसमें रेंज 4.1 हो जाएगा कि 1.4? नहीं, मैं अभी चल रहा हूँ, नेक्स्ट पेज पे चल रहा हूँ, डोंट वरी. आप S3 नोट कर लेना. मैं अभी नेक्स्ट पेज पे चल रहा हूँ, यहाँ पे जगह नहीं है इसलिए मैं चल रहा हूँ. सर ये नोट कर ले एक बार, ये रिलेशन सेट वाला, रिलेशन सेट वाला भी समझने वाली चीजें हैं, मैं एक साथ लिखाऊंगा, ऐसा सारी चीजें लिखाऊंगा. लेकिन अभी थोड़ा थोड़ा दिमाग में आपके इनपुट डाल रहा हूँ, बिकॉज इसके न्यूमेरिकल्स करना थोड़ा इजी होता है रेदर देन थ्योरी. थ्योरी थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड होता है, मतलब थ्योरेटिकल होता है, वो समझ में नहीं आता है. लेकिन न्यूमेरिकली कर लेने पे थोड़ा सा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है, तो न्यूमेरिकली करके फिर हम लोग थ्योरी पार्ट करेंगे, ऐसा मेरा प्लान था. अच्छा ओके सर. ओके तो सर ये नोट ना करें ना, नोट कर लो, अच्छी बात है, करने के लिए कर लो. रिलेशन सेट से ये सारी चीजें हैं. यहाँ पे हम लोग कुछ कर रहे थे, पहले ये एक था पी क्रॉस क्यू था. चलो यहाँ पे मैं रफ करता हूँ, नेक्स्ट पेज पे चलते हैं. ये मैं यहाँ पे थोड़ा सा ये पार्ट रफ कर देता हूँ, उसके बाद वहां पे डिस्कस करेंगे हम लोग, बहुत सारा चीजें डिस्कस कर लेंगे. यहाँ पे एक इसका पार्ट बचा हुआ है, वो हम लोग कर लेते हैं फटाफट. क्यू क्रॉस पी, क्यू क्रॉस, इसको क्रॉस रीड करते हैं, ध्यान देना. दिस सिंबल मल्टीप्लीकेशन, इसको हम लोग क्या रीड करते हैं, व्हाट इज दिस क्रॉस, इसको हम लोग क्या रीड करेंगे, क्रॉस रीड करेंगे, ये क्रॉस होता है. अब आगे चल करके माय डियर फ्रेंड, माय डियर स्टूडेंट, आप ये सीखोगे कि मल्टीप्लीकेशन में भी कैटेगरी होती है. अभी तो आपने सीखा कि 2×3 एक ही बात होती है, नहीं, 2×3 आगे चल करके आपको सीखना है कि मल्टीप्लीकेशन के दो दो सिंबल हो जाते हैं. देर आर टू टाइप्स ऑफ सिंबल, एक तो मल्टीप्लीकेशन होता है और एक प्रोडक्ट होता है. तो ये समझ के रखना पड़ेगा कि एक सिंबल आप ऐसा भी यूज करते थे मल्टीप्लीकेशन के लिए और एक ऐसा कभी कभी यूज कर लेते थे. तो अब इन दोनों के अलग अलग नाम है, इसको हम लोग क्रॉस बोलते हैं. इसको क्या बोलते हैं, क्रॉस बोलते हैं, इसको डॉट प्रोडक्ट बोलते हैं, बराबर. आप लोग इसको सीखोगे, वेक्टर एक चैप्टर आएगा वहां पे, इसकी कैटेगरी आएगी, मे बी पॉसिबल फिजिक्स में आप स्टार्ट भी कर चुके होंगे. मिस्टर शाह, मैं आपके पास था, मैं आपसे इंटरेक्ट हूंगा, मुझे पी क्यू क्रॉस पी बता दीजिए. यस सर. हाँ सर, 1.1, 1.1, 1.2, 1.2, वेरी गुड, 1.3, 1.3, 4.1, 4.1, 4.2, 4.2, 4.3, 4.3. शाह, मिस्टर शाह, ये आप पहले से जानते थे या अभी सीखे हो? व्हाट सर, ये पहले से आप समझते थे या अभी अभी आपने सीखा है? नहीं सर, अभी अभी आपने सीखा है, जस्ट लेक्चर में. यस सर. तेज शाह, जस्ट अभी सीखा है आपने ना? ओके, वेरी गुड, बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा आपने सीखा, काफी काफी आपको बधाई हो, बहुत बहुत आभार आपका कि आपने बहुत ही क्विकली और बहुत ही अच्छी तरीके से ये सीख लिया, पी क्रॉस क्यू, क्यू क्रॉस पी. ठीक है,
अब हम लोग ये नेक्स्ट पेज पे चलते हैं जहाँ पे 64 पार्ट के बारे में डिस्कस कर रहे थे। हितांशु मुझे तुम वहां बताओगे कि S1, S2, S3 क्या था? सर रिलेशन थे, रिलेशन सेट थे। हाँ वो नंबर क्या लिया था आपने, आपने ही बताया था तो आप ही मुझे वहां बताओगे, तो इसलिए आप नोट करके रखना कि R1 क्या था। चलो S1 क्या था, S1 आपने क्या लिया था? सर S1 हमने 1.1 लिया था, 2.1 लिया था, 3.1 लिया था। अरे यार राजधानी मत बन जा, थोड़ा धीरे धीरे बोल बेटा। 1.1 2.1 2.1 3.1 3.1 और भी था कुछ? नहीं सर यही तीन थे, यही तीन थे। S2 क्या थे? सर S2 में था 1.4 1.4 2.4 2.4 3.4 बस सर। बस S3 क्या था? S3 में था सर 2.4 2.4 3.1 बस सर इतना ही लिया था, इतना ही लिया था। वेरी गुड, बहुत ही अच्छा। अब यहाँ से हम लोगों ने देखा, ये जस्टिफाई किया कि S1 इज अ सबसेट ऑफ P क्रॉस Q, देन S1 is called relation set. तो obviously my dear friend, my dear student, हम लोग ये समझते हैं कि relation होगा तो कहीं ना कहीं किसी के साथ होगा relation, वो किसके साथ है वो भी हम लोग दे लेंगे। ये उसको इस word से use करते हैं, from P to Q, same as well as S2, सबसेट ऑफ P क्रॉस Q, तो ये भी वही चीज होगा। देन S2 इज ऑल्सो योर रिलेशन सेट, इज कॉल्ड रिलेशन सेट फ्रॉम P टू Q। ये बड़ा ही सिंपल सा है कि हितांशु आप समझ सकते हो कि रिलेशन हर एक चीज के लिए अलग अलग होता है। जैसे हम रियल लाइफ में आप समझ सकते हो कि एक ही पर्सन है, जैसे हो सकता है कि मैं किसी का भाई हूँ, किसी का मामा भी हो सकता हूँ, किसी का चाचा भी हो सकता हूँ, किसी का अंकल भी हो सकता हूँ, तो हूँ तो मैं ही, बॉडी एक ही है लेकिन अलग अलग रिलेशन ऑक्यूपाइड कर सकता है। तो वैसे ही ये अलग अलग नंबर्स में अलग अलग रिलेशन वो डिफाइन कर सकता है। S3 सबसेट ऑफ P क्रॉस Q। तो आई होप सो माई डियर फ्रेंड, माई डियर स्टूडेंट, अगर आपसे कहीं भी जस्टिफिकेशन करने के लिए पूछा जाता है कि दिस इज ए रिलेशन सेट, अगर आपसे पूछा जाता है कि ये रिलेशन सेट है या नहीं है, तो हाउ यू विल से दैट, वो आपका टेस्टिंग पैरामीटर क्या होगा? वो टेस्टिंग पैरामीटर यही होगा कि हम लोग सबसेट को देखेंगे कि ये सबसेट है या नहीं है। तो देन S3 इज ऑल्सो रिलेशन सेट ऐसा ही होगा। अब समझने वाली बात यही है कि S1 ऑर्डर पेयर है, इसमें ऑर्डर पेयर में कितने पेयर्स हैं? 1, 2, 3 थ्री पेयर्स हैं। ये थ्री पेयर्स में हर एक पेयर का फर्स्ट एलिमेंट, मैंने क्या बोला कि फर्स्ट एलिमेंट ऑफ ईच पेयर ऑफ रिलेशन सेट is called, अगर उसे हम लोग कलेक्ट कर देते हैं, is called domain। और दूसरा मैं बताता हूं, second element of each pair of relation set is called range। तो यहां पे अब हम लोग obviously discuss करेंगे domain of, हम लोग ये बातें जरूर से करेंगे, domain of S1। ये domain of S1 पढ़ते इसको ऐसा है लेकिन इसे लिखते कैसे हैं? डोमेन और फिर ब्रैकेट में लगा करके S1 लिख देते हैं। तो ये आप डोमेन ऑफ S1 हम लोग रीड करेंगे। डोमेन ऑफ S1
हितांशु तुम ही बताओगे या सर डोमेन ऑफ द एस वन बताइए 1, 2, 3 और रेंज सर 1 रेंज ऑफ एस वन रेंज ऑफ एस वन को हम लोग रेंज ऐसा रेंज लिख करके फिर ऐसा ब्रैकेट में एस वन लिख देते हैं तो रेंज क्या होगा बताइए हाँ अब ये देखो समझने वाली बात यही है कि इसमें वन वन ये वन यहाँ भी हो गया ये वन यहाँ भी हो गया ये वन यहाँ भी हो गया अब ऐसा थोड़ी नहीं हम लोग ऐसा सेट लिखेंगे 1, 1, 1 ये कोई मतलब मीनिंग नहीं होता है ये सेट थ्योरी में इसका कोई मीनिंग नहीं होता है एलिमेंट एक बार से दोबारा रिपीट नहीं होता है जब भी हम लोग सेट लिखेंगे तो ये रॉन्ग पैटर्न है लिखने का तो इसमें से केवल एक ही बार जो भी एलिमेंट रिपीट हो रहा है उसको वन टाइम ही लिखेंगे तो इसका रेंज कैसा हो जाएगा मिस्टर हितांशु यस सर ये रिलेशन कहां से कहां है यस सर ये रिलेशन कहां से कहां एस वन इज रिलेशन एस वन इज ए रिलेशन एस वन इज रिलेशन सेट ऑफ पी क्रॉस क्यू रिलेशन फ्रॉम वेयर टू है पी टू क्यू और ये क्यू सेट क्या है व्हाट इज योर क्यू सेट पी टू क्यू ये आप देखो पी टू एस वन हमारा कहां पे बिलोंग करता है एस वन इज द रिलेशन फ्रॉम पी टू क्यू तो ऑल एलिमेंट ऑफ सेकेंड सेट that is q is called अब इसको भी एक नया नाम देंगे हम लोग is called codomain बहुत सारे नए नए नाम आ गए देखो तो मैंने हाईलाइटेड कर दे रहा हूं मैंने ये सब सारी चीजें कई सारी चीजें बता दी हैं तो अब ये हाईलाइटेड कर रहा हूं थोड़ा थोड़ा करके ये एक वर्ड हम लोग यूज करेंगे codomain का दूसरा वर्ड हम लोग यूज करेंगे किसका रेंज का तीसरा वर्ड किसका यूज करेंगे डोमेन का तो फ्रिक्वेंटली इन द रिलेशन सेट वी हैव द थ्री डिफरेंट टाइप्स ऑफ कैटेगरी वन इज द डोमेन अनदर वन इज द रेंज अनदर वन इज द कोडोमेन तो मिस्टर हितांशु आपने ही से मैंने पूछा था तो आपसे ही भी करूंगा इसका कोडोमेन क्या होगा व्हाट इज द कोडोमेन ऑफ कोडोमेन 1, 4 कोडोमेन ऑफ एस वन अच्छा एस वन का सर वन होगा नहीं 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 एस वन का कोडोमेन क्या है क्यू है ना एस वन का कोडोमेन क्या होगा सर क्यू के सारे एलिमेंट हाँ क्यू का पूरा सेट सर क्यू का पूरा सेट क्या होगा 1, 4 हाँ सर आर यू गेटिंग माय पॉइंट Yes, अच्छा इसमें अब ये एक पॉसिबिलिटी हो सकती है माय डियर फ्रेंड माय डियर स्टूडेंट आप लोग बहुत ही अच्छा सीख रहे हो और पता नहीं मैं बता पा रहा हूँ कि नहीं बता पा रहा हूँ लेकिन आप लोग सीख बहुत अच्छा रहे हो ये जरूर है एक पॉसिबिलिटी ऐसी हो सकती है कि कोडोमेन और रेंज के सारे एलिमेंट एक ही जैसे हो जाए मतलब कोडोमेन और रेंज इक्वल हो जाएगा एक जैसा हो जाएगा और ये भी पॉसिबिलिटी हो सकती है कि कोडोमेन और रेंज अलग अलग होगा जैसे यहाँ पे कि रेंज हमारा क्या है केवल एक ही एलिमेंट वन है और कोडोमेन हमारा कैसा 1, 4, 2 एलिमेंट है तो कोडोमेन और रेंज इक्वल नहीं है ये अलग अलग है और लेकिन एक ऐसी पॉसिबिलिटी हो सकती है कि जहां पे कोडोमेन और रेंज कैसे हो जाए सेम हो जाए सेम सेट हो जाएगा तो ये जब सेम होगा तो उसकी कैटेगरी ये अलग अलग बोला जाता है अलग अलग नाम से पहचाना जाता है मैं बिल्कुल समझाता हूँ व्हाट्स योर गुड नेम दीप्ति दीप्ति अब हाँ सॉरी दीप्ति अब पहले ये आप बताओ दूसरे सेट के बारे में बात बताओ चलो पहला छोड़ देते हैं डोमेन ऑफ एस टू क्या होगा डोमेन ऑफ एस टू बताओ मेरे को डोमेन ऑफ एस टू इज सर वेट पहले दीति का खत्म हो जाने दो फिर उसके बाद तुम बात करेंगे 1, 2, 3 वेरी गुड
रेंज क्या होगा? फोर. रेंज होगा एस टू का. किसका? एस टू का. ये एस टू का हो जाएगा. कैसा हो जाएगा? फोर. वेरी गुड, बहुत ही अच्छा तुमने बताया, एक्सीलेंट. अब ये आप बताइए कि एस टू इज रिलेशन, रिलेशन फ्रॉम एस टू एक रिलेशन सेट है, लेकिन वो कहीं ना कहीं से होगा. कहां से कहां तक है? P2. अब टू को हम लोग ऐसा एरो से लिखते हैं, ये एरो लगाएंगे, इसको रीड करेंगे टू, बराबर P2Q. ये कहां पे है? क्यू. हमारा दूसरा सेट कहां पे गया? ये रिलेशन एस टू कहां से कहां डिफाइंड हुआ? पी से क्यू पे डिफाइंड हुआ है. तो क्यू, ये क्यू हमारा सेट हो गया. तो कोडोमेन क्या हो जाएगा? व्हाट इज द कोडोमेन? कोडोमेन सेट विल बी व्हाट? ऑल एलिमेंट ऑफ क्यू. ऑल एलिमेंट ऑफ क्यू है क्या? एग्जैक्टली है क्या? 1, 1, 4. सर सर तो सबसेट के कोडोमेन 1, 4 ही हो गए. हां 1, इसके लिए p क्रॉस q के लिए, लेकिन q क्रॉस p के लिए p p हो जाएगा. p हो गया. ओके समझा क्या? हां सर थैंक यू. ये समझ में आ गए सारे? सबको समझ में आ गया? मिस्टर विवेक. हां सर. मिस्टर विवेक, विवेक कश्यप, आपको ये समझ में आया? सारी बातें समझ में आ गई? यस सर. भूमिका ने कुछ पूछा है. टेल मी भूमिका. सर वो 1, 2, 3 कलेक्टिवली डोमेन है ना? कलेक्टिवली नहीं, अभी ये मैं अभी आ रहा हूँ उस क्वेश्चन पे, आ रहा हूँ. आई एम कमिंग ऑन दैट क्वेश्चन. क्योंकि ये ना, ये हितांशु ने थोड़ा मुझे फंसा दिया था, नहीं तो मैं फंसता नहीं था. तो थोड़ा सा उसने मुझे उलझा के रखा है, इतना टाइम लगाया. तीसरे क्वेश्चन पे आते आते ये क्लियर हो जाएगा आप लोगों को. ठीक है या सारे 64 सबसेट्स के कोडोमेन 1, 4 ही होगा ना? इसके 1, 4 होगा. राइट, कोडोमेन वही होगा. भूमिका. सर भूमिका, अभी तुम बताओ कि ये डोमेन ऑफ S2 S3 क्या होगा? 2 और 3. डोमेन ऑफ S2 इज व्हाट? 2 and 3. 2, 3. How you know that 2, 3? They are the first elements of the set. Set. What is the range? 4, 1. Yeah, 4, 1. 4, 1, 4. बोलेंगे 4, 1 अच्छा नहीं लगता है. 1, 4. Always we arrange in the proper order. And what will be the codomain? 1, 4. 1, 4. Codomain of S3 is always 1, 4. अब माय डियर फ्रेंड, माय डियर स्टूडेंट, भूमिका तुम भी यहाँ पे देख सकते हो कि ये जो डोमेन है, इसका डोमेन, S2 का डोमेन, S3 का डोमेन और S2 का डोमेन, डोमेन ऑफ, आप ऐसा देख सकते हो कि डोमेन ऑफ S2 एंड डोमेन ऑफ S3 इज नॉट इक्वल. ये दोनों इक्वल नहीं है, ये दोनों अलग अलग है. डोमेन ऑफ, देखो डोमेन ऑफ S2 इज वॉट? डोमेन ऑफ S2 1, 2, 3, ये सारे के सारे एलिमेंट है, लेकिन S3 के एलिमेंट कैसे हुए? 2, 3 हुए. 1 तो इसमें नहीं है, तो S2 और S3 का डोमेन इक्वल नहीं है. तो ये डिपेंड करता है, डोमेन किसके ऊपर डिपेंड करता है? क्रॉस प्रोडक्ट के ऊपर डिपेंड नहीं करता है, वो रिलेशन सेट के ऊपर, रिलेशन सेट के ऊपर डिपेंड करेगा कि उसके अंदर एलिमेंट कैसे है, उसके हिसाब से हम डोमेन बताएंगे. वी आर नॉट कंसर्न अबाउट पी एंड क्यू फॉर द डोमेन. हम लोग डोमेन और रेंज के लिए पी और क्यू के ऊपर डिपेंड ही नहीं होते हैं. हमारा डोमेन किसके ऊपर डिपेंड होता है? S1, जो हमारा रिलेशन सेट है उसके ऊपर डिपेंड होता है. रेंज किसके ऊपर डिपेंड होता है? जो हमारा रिलेशन सेट है उसके ऊपर डिपेंड होता है. लेकिन कोडोमेन वो डिपेंड होता है, वो किसके ऊपर डिपेंड होगा? कार्टेशियन प्रोडक्ट का सेकेंड सेट, ऑलवेज योर कोडोमेन. शायद आई होप सो कि अभी आपको थोड़ा क्लियर हो गया होगा, बहुत सारी चीजें क्लियर होकर के सामने आ गई होंगी. नाउ देखो यहाँ पे एक चीज आप ये भी समझ सकते हो, यू कैन अंडरस्टूड इजीली, यहाँ पे लिखा हुआ है. अब आप यहाँ पे देखो दूसरा, यहाँ कंडीशन कैसा हो गया? अब रेंज ऑफ S3 और रेंज कोडोमेन ऑफ S3, रेंज ऑफ, ये फिर से देखो, ये पैरामीटर है, ये आगे चल करके मैं अभी ये वर्ड यूज करने वाला हूँ, इसीलिए बार बार इसे मैं हाईलाइटेड कर रहा हूँ. रेंज ऑफ S3 और कोडोमेन ऑफ S3,
ये दोनों सेम हो गए, ये दोनों सेम हो गए, यहाँ पे दोनों सेट सेम है। लेकिन अगर आप यहाँ पे केस में देखो, इन दोनों का केस में देखो, कोडोमेन आप इसका देखो, इसका कोडोमेन और इसका कोडोमेन देखो, दोनों ये कैसे हैं, ये इक्वल नहीं है। तो व्हेन द रेंज एंड कोडोमेन्स आर इक्वल, तो उसको हम लोग एक अलग नाम से पहचानेंगे, दैट इज नोन एज ए इनटू रिलेशन। इनटू, जब ये रेंज और कोडोमेन इक्वल हो जाता है तो इनटू रिलेशन, और फिर उसके बाद एक आता है आंटू रिलेशन, इनटू एंड आंटू रिलेशन। ये अभी मैं बता दूंगा तो ये थोड़ा प्री मैच्योर केस हो जाएगा, इसलिए इस वर्ड को मैं छुपा देता हूँ, अभी नहीं बताऊंगा, अभी थोड़ा ये दिमाग में सेट होने दो, देन आफ्टर दैट वी विल डिस्कस द अनदर पार्ट ऑफ द रिलेशन, बिकॉज इन द रिलेशन यू हैव टू डिस्कस दिस वेरियस टाइप ऑफ रिलेशन, सिमेट्रिक, रिफ्लेक्सिव, ट्रांजिटिव, इनटू, आंटू, मेनी वन, वन वन। यस सर, रेंज और कोडोमेन तो थर्ड केस में सेम है, सेकंड वन में तो मतलब वन नहीं है ना? नहीं है। हाँ तो सर आप बोले कि जब सेम होता है, तो मैंने बोला ना सेम होता है तो वो क्या बोला जाएगा, आंटू रिलेशन बोला जाएगा। अच्छा ओके सर, जब वो सेम होगा, दोनों सेम होगा, रेंज और कोडोमेन जब सेम होगा तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, व्हाट वी विल से दैट आंटू, ओ एन टी ओ, आंटू रिलेशन। और जब सेम, जब सेम नहीं होगा तो उसे हम लोग क्या बोलेंगे, इनटू रिलेशन बोलेंगे। अच्छा ओके ओके सर, टू अंडरस्टैंड। इसके लिए मैंने ऊपर आपने ध्यान दिया होगा कि इनटू लिखा था, फिर नीचे क्या लिखा था, आंटू लिखा था, आंटू लिखा। अगड़ी में पॉइंट सर। ओके, तो आई होप सो ये लिटिल बिट क्लियर हो गया होगा कि डोमेन इज द डिफरेंट सेट, रेंज इज द डिफरेंट सेट, कोडोमेन इज द डिफरेंट सेट, पी डिफरेंट सेट, क्यू इज द डिफरेंट सेट, रिलेशन सेट इज द डिफरेंट सेट, ये सब अलग अलग चीजें हैं। बिल्कुल समझेंगे यार, आप ये थोड़ा सा इतना नोट कर लो, आप लोग बिल्कुल समझेंगे, आप अगर कोई टेंशन नहीं लो इसको, मैं फिर से आऊंगा, डोमेन कोडोमेन ये सब फिर बार बार चलता रहेगा, ये फिर से समझ में आएगा, ये मैं जानता हूँ, आई नो दैट कि ये सब वर्ड ही पहली बार आप सुन रहे हो तो फिर थोड़ा कंफ्यूजन होगा इसको जितना ज्यादा, इसलिए मैंने पहले आपको थ्योरी पार्ट लिखाया ही नहीं, मैंने आपको पहले न्यूमेरिकल बता रहा हूँ, न्यूमेरिकल हम लोग एक दो कर लेंगे तो फिर आपको उसके बाद थ्योरी पार्ट हम लोग बताएंगे तो फिर ये इजिली समझ में आ जाएगा। सर सॉरी पर वो S1 का 1 2 3 डोमेन है या 1 भी S1 का डोमेन है, 2 भी, मतलब डोमेन क्या है, तुम क्या समझ पा रहे हो, डोमेन इज व्हाट, मतलब फर्स्ट एलिमेंट, नहीं डोमेन फर्स्ट एलिमेंट क्या ऑफ द सेट, डोमेन इज द कलेक्शन ऑफ द सेट्स, कलेक्शन ऑफ द नंबर, डोमेन इज ऑलरेडी एक सेट है, डोमेन इज ए सेट, तो डोमेन एक सेट होगा, वो किसको कलेक्ट कर रहा है, विच एलिमेंट्स, फर्स्ट एलिमेंट ऑफ द ईच पेयर। ओके सर गॉट इट, थैंक यू। ओके, मतलब हम क्या कर रहे हैं कि वी आर सेइंग दैट डोमेन इज ए सेट, वो एक सेट है, एक तरह का सेट है, एक वैरायटीज ऑफ सेट है, रेंज भी एक सेट है, कोडोमेन भी एक सेट है, ये एक तरह का सेट है, ये सब सारे सेट्स हैं, ये सेट्स में डोमेन किस तरह का सेट्स है, उसमें कौन से एलिमेंट्स आएंगे, वो कार्टेशियन प्रोडक्ट से कोई लेना देना नहीं है, उसका रिलेशन सेट के पहले एलिमेंट को अगर हम लोग कलेक्ट करके अरेंज करके एक सेट बना दें तो दैट सेट इज नोन एज योर डोमेन। ओके सर, तो डोमेन कोई सिंगल बॉडी नहीं है, कोई सिंगल बॉडी नहीं है, रिमेंबर रखो, डोमेन कोई सिंगल बॉडी नहीं है, वो क्या है, कलेक्शन ऑफ द इंफॉर्मेशन है, रेंज कोई सिंगल बॉडी नहीं है, कलेक्शन ऑफ द इंफॉर्मेशन है। अब अगर उसके अंदर एक ही इंफॉर्मेशन कलेक्ट हो रहा है तो एक ही एलिमेंट का सेट होगा, वो सिंगलटन सेट बोला जाएगा, दो एलिमेंट होंगे तो दो एलिमेंट रखेंगे, फोर एलिमेंट होंगे फोर एलिमेंट, व्हाटएवर जो भी एलिमेंट रहेंगे वो हम लोग रखेंगे। ठीक है, नोट कर लिया? यस सर। यस सर, डन। हितांशु। यस सर। अब फिर से आप बताइए कि S1 क्या था? सर 1.1। पहले हम लोग बात करेंगे P क्या था? What is your P? अच्छा P था सर 1.2.3। What is Q? 1.4।
वन कॉमा फोर राइट एस वन हम लोगों ने एक सेट लिया था एस वन इज व्हाट सर एस वन वन कॉमा वन वन कॉमा वन टू कॉमा वन टू कॉमा वन थ्री कॉमा वन थ्री कॉमा वन और यहां से हम लोग ने कहा था कि S1 इज द सबसेट ऑफ P क्रॉस Q ये हम लोगों ने ऐसा बोल दिया था P क्रॉस Q और इसके बाद हम लोगों ने फाइंड आउट कर लिया था कि डोमेन डोमेन ऑफ S1 डोमेन ऑफ S1 दैट इज इक्वल टू ये कैसा हो गया डोमेन ऑफ S1 इज द सेट 1 कॉमा 2 कॉमा 3 और रेंज ऑफ एस वन इज इक्वल टू वन मैंने आपको पहले ही बता चुका हूं कि फर्स्ट मैंने आपको बता दिया कि वी हैव द थ्री टाइप्स ऑफ रिप्रेजेंटेशन वन इज द रोस्टर फॉर्म सेट बिल्डर फॉर्म और वेन डायग्राम भी होता है तो अब इन सब सारी चीजों को वेन डायग्राम में कैसे रिप्रेजेंट करेंगे तो इसके डायग्राम को वेन डायग्राम में कार्टेशियन प्रोडक्ट को बताने के लिए या रिलेशन सेट को बताने के लिए वेन डायग्राम नहीं बोलते हैं इसे हम लोग क्या बोलते हैं एरो डायग्राम दिस इज नोन एज ए एरो डायग्राम अब एरो डायग्राम बनाने के लिए सबसे पहले आपको रिलेशन ये देखना पड़ता है यहाँ पे पी टू क्यू कहाँ पे है तो दो सेट आपको बनाने पड़ेंगे एक तो हम लोग ऐसा पी बनाएंगे और दूसरा ऐसा क्यू बनाएंगे दिस सेट इज नोन एज ए पी ये P है और दूसरा सेट आपका Q है और इनके बीच में एक रिलेशन है दैट इज इंडिकेटेड लाइक दैट और वो रिलेशन का नाम क्या है दैट इज S1 दिस रिलेशन इज S1 अब P के जितने भी एलिमेंट हैं वो हम लोग यहाँ पे लिख देंगे ऑल एलिमेंट ऑफ P इज 1, 2, 3 Q के जितने भी एलिमेंट्स हैं वो हम लोग यहाँ पे लिख लेंगे Q के एलिमेंट कितने हैं 1 और 4 ऐसा करके लिख लेते हैं अब ये पहला पेयर देखो फर्स्ट पेयर ध्यान से देखना सभी लोग बच्चे लोग ऑल स्टूडेंट सी द केयरफुली देखो ये 1, 1 है तो 1 किससे एसोसिएशन रख रहा है ये 1 किससे एसोसिएशन रख रहा है 1 से रख रहा है तो हम लोग यहाँ पे एक एरो डायग्राम बनाते हैं ये 1 किससे एसोसिएशन रखेगा 1 से ये फर्स्ट को हम लोगों ने ऐसा बता दिया ये कौन सा हम लोगों ने ऑर्डर पेयर बताया 1, 1 को बताया ये डन हो गया अब हमारा दूसरा कौन सा है 2, 1 तो 2 किससे एसोसिएशन रख रहा है 2 हमारा कहाँ पे होगा ये इसका 2 लेंगे फर्स्ट एलिमेंट इधर करेगा और फिर 1 पे ये एसोसिएटेड हो रहा है तो यहाँ पे ये 2, 1 ऐसा 2 को 1 से हम लोग इंडिकेट कर देंगे ठीक है तो इसको मैं एक डिफरेंट कलर से यूज कर लेता हूँ कि 2 का हम लोग एक टू को हम लोग एसोसिएट करा देते हैं 1 से ये आपका थोड़ा सा येलो कलर है लिटिल बिट लाइट दिख रहा होगा लेकिन आप लोग देख पा रहे होंगे ये 1 का 2 से हो गया द नेक्स्ट एलिमेंट इज योर 3, 1 ये 3, 1 हम लोग ले रहे हैं 3 किससे एसोसिएशन रखता है 1 से तो 3 का एसोसिएशन भी 1 से होगा ये सब हम लोगों ने एरो बनाया है यहाँ पे माय डियर फ्रेंड माय डियर स्टूडेंट ये एरो जो भी आप एरो बनाते हो ये एरो में दो चीजें होती हैं इसे हेड बोलते हैं और ये टेल बोला जाता है yes, sir. टेल के पास में जितने भी एलिमेंट होंगे विच आर द टेल एलिमेंट्स ये इसके पास के जो एलिमेंट होंगे द कलेक्शन ऑफ ऑल टेल एलिमेंट इज नोन एज ए डोमेन उसको हम लोग डोमेन बोलते हैं उसको भी हम लोग डोमेन कहते हैं वही एक्चुअली डोमेन होता है तो ये सब जितने भी एरो मैंने बनाए हैं आप ये ग्रीन कलर का ले लो या येलो कलर का ले लो या रेड कलर का ले लो ये एक अलग अलग पेयर है उसको मैंने रिप्रेजेंट किया है तो ये 1 हमारा उसके टेल पे आता है 2 भी हमारा टेल पे आता है 3 भी हमारा टेल पे आता है तो ये डोमेन सेट हमारा 1, 2, 3 हो गया लकली दिस डोमेन सेट इज इक्विवेलेंट टू योर सेट पी वो इक्विवेलेंट है उससे कोई लेना देना नहीं है उसका डोमेन का कोई डिस्कशन नहीं होता है मेन डिस्कशन किसका होता है रेंज का होता है नाउ आई एम टॉकिंग अबाउट द रेंज रेंज इज व्हाट जो भी एलिमेंट एरो पे होंगे हेड पे होंगे
ये हेड के ऊपर जो भी होगा होगा एलिमेंट इस डायग्राम में, वो हमारा एलिमेंट किस पे बोला जाएगा, दैट इज नोन एज ए योर रेंज। तो ये आपका रेंज वन हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे कोडोमेन, सॉरी कोडोमेन, टाइम भी ओवर हो चुका है। कोडोमेन, कोडोमेन इज योर, तो जो भी ये एलिमेंट है, ये पूरे एलिमेंट आपको देख रहे हैं, दूसरे वाले सेट क्यू के एलिमेंट जो भी होंगे अंदर, वो हम लोग कोडोमेन लिख लेंगे। दैट इज द फर्स्ट वन। दिस टाइप ऑफ रिप्रेजेंटेशन इज नोन एज ए एरो डायग्राम। थैंक यू वेरी मच टुडे, आज के लिए बस हम लोग इतना ही करेंगे। As usually, before leaving the class, आप लोग सभी लोग कुछ ना कुछ कमेंट बॉक्स में लिखोगे, और बहुत सारे बच्चे कमेंट बॉक्स में नहीं लिखते हैं, तो वो मैं समझूं क्या कि वो बच्चे लेक्चर पसंद नहीं आया उनको या कुछ भी ऐसा है। मुझे ऐसा ही लगता है कि अगर आपने नहीं लिखा है, इसका मतलब है कि आप ये कह रहे हो कि मुझे लेक्चर पसंद नहीं आया। ओके, अगर चीजें समझ में आई तो ठीक है, नहीं आई तो नेक्स्ट लेक्चर में पक्का समझ जाओगे, क्योंकि बहुत सारे नए वर्ड हम लोगों ने सीखा है, तो वो सब सारी चीजें हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में उसे सीख लेंगे। ओके, थैंक यू वेरी मच। इफ यू हैव एनी डाउट, दोज हु आर हैविंग द डाउट, दे कैन स्टे हियर, अदरवाइज यू कैन लीव द क्लास। लेकिन माय डियर फ्रेंड, माय डियर स्टूडेंट, वन इज अ रिक्वेस्ट, डेफिनेटली आप लोग उसमें एक जरूर से आप कमेंट लिखोगे, एक भी सेकेंड नहीं लगेगा, उससे कम टाइम में आप लिख सकते हो। और अगर आप नहीं लिखते हो तो मैं यही समझूंगा कि आप को लेक्चर पसंद नहीं है। हेलो, खत्म हो गया, हमको लग रहा है हो गया, तुम्हारे स्माइल बता रहा है। बाय सर, थैंक यू। सर स्क्रीन दिखा सकते हो, वो लिखा हुआ ग्रुप में डालूंगा ना अभी, क्यों टेंशन ले रहा हूं। ओके सर, ओके सर, दो मिनट में ग्रुप में। थैंक यू सर, बाय बाय बाय, वेलकम वेलकम वेलकम, बाय सर, थैंक यू सर, बाय सर, थैंक यू सर, सॉरी सर, रिकॉर्डिंग पिछले दो लेक्चर्स का भेज दोगे आप मुझे पर्सनल नंबर पे, पोक करो, मैं आपको भेज दूंगा, ग्रुप में है वो। बाय सर, थैंक यू सर, बाय सर, थैंक यू सर, वेलकम वेलकम, बाय सर, थैंक यू सर, वेलकम। बाय सर, थैंक यू सर, बाय सर, थैंक यू।